فأقول وبالله التوفيق الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على رسوله وصفيه من خلقه محمد الصادق الأمين القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللہ رب العزت کی توفیق سے دورہ قرآن مجید رمضان 2022 کے آج ہم چھٹے سیشن میں پانچواں پارہ پڑھنے جا رہے ہیں جس میں ہم سورۃ النساء کی آیت نمبر 24 سے لے کر 147 تک پڑھیں گے اور سورۃ النساء کا تعارف کل آپ کے سامنے رکھا گیا تھا الفاظ اور نام اور وجہ تسمیہ سے ہی واضح ہے کہ اس میں عورتوں کے احکام و مسائل کو تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا تو دیکھیے کل جو ہماری لاسٹ آیت تھی 23 اس کے اندر یہ بتایا گیا تھا کہ حرمت علیکم تم پر حرام کی گئیں پھر آگے عورتوں کی مختلف کیٹیگریز کو جو محرم رشتے ہیں تمہاری مائیں تمہاری بیٹیاں تمہاری بہنیں وہ تمام محرم رشتے بتا دیے گئے آج جو آیت نمبر 24 شروع ہو رہی ہے اس کا تعلق آیت نمبر 23 کے انہی ابتدائی الفاظ کے ساتھ ہے حرمت علیکم حرمت علیکم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والمحسنات من النساء اور شادی شدہ عورتیں یا شادی شدہ من النساء عورتوں میں سے یاد رکھے گا المحسنات تین معنوں میں استعمال ہوتا ہے شادی شدہ عورتیں پاک دامن عورتیں اور آزاد عورتیں تو اس آیت کریمہ میں جو محسنات آیا اس سے مطلب شادی شدہ عورتیں اور اگلی آیت کریمہ میں جو دو مرتبہ محسنات آ رہا ہے ایک مرتبہ اس سے مراد پاک دامن عورتیں اور ایک مرتبہ اس سے مراد آزاد عورتیں مطلب غلام نہیں آزاد تو فرمایا والمحسنات من النساء اور عورتوں میں سے جو شادی شدہ ہیں وہ بھی تم پر حرام کی گئیں مطلب ایک عورت کا اگر نکاح ہو چکا ہے تو دوبارہ نکاح اس کا حرام ہے الا ما ملکت ایمانکم سوائے ان کے جو تمہارے دانے ہاتھ جن کے مالک ہیں مطلب تمہاری لونڈیاں کتاب اللہ علیکم یہ اللہ نے تم پر فرض کر دیا اللہ کا تم پر یہ فرض ہے لکھ دیا اللہ نے تم پر وَأُحِلَّ لَكُمْ اور حلال کیا گیا تمہارے لیے ما وراء ذلكم جو کچھ اس کے بعد ہے مطلب یہ جو پیچھے جتنے رشتوں کا ذکر ہوا آیت نمبر 23-24 میں کچھ رشتے احادیث سے بھی بتائے گئے تھے کل کے سیشن میں ان کے علاوہ تمہارے لیے سب حلال ہے کیسے ان تبتغوا باموالکم یہ کہ تم اپنے مالوں سے تلاش کرو لیکن محسنین غیر مسافحین تمہاری جو نیت ہے وہ شادی کرنے کی ہو شادی کرنے کی نیت سے تم یہ کرنے والے ہو فمستمتعتم به منهن تو جو تم ان عورتوں سے فائدہ اٹھاؤ استمتاع سے ہے جو بھی تم ان عورتوں سے فائدہ اٹھاؤ تو کیا کرنا ہے فآتوهن اجورهن فریدہ ان کو ان کے حق مہر فرض کے طور پر دینے ہیں مطلب یہ نہ سمجھنا کہ تم عورتوں پر کوئی احسان کر رہے ہو ان کے حق مہر دے کر بلکہ فریدہ یہ فرض ہیں وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ اور تم پر کوئی گناہ نہیں ہے فِيمَا تَرَاضَيْتُمْ بِهِ جو تم آپس میں رضامندی سے کر لو مِن بَعْدِ الْفَرِيضَةِ فریضے کے بعد یہ حق مہر مقرر ہو گیا بعد میں جو بھی تم آپس میں رضامندی سے کر لو اس پر تم پر کوئی گناہ نہیں ہے اللہ اکبر ان اللہ کان علیما حکیما اور اللہ رب العزت ہے علم رکھنے والا اور حکمت والا تو یہاں پر دیکھیں اگر شادی کرنا چاہو ان تب تغو بی اموالکم کہ تم اپنے مالوں سے تلاش کرو محسنین شادی کرنے کی نیت سے غیر مسافحین بدکاری کی نیت سے نہیں تو پتہ چلا کہ اگر عورت کو مالی فائدہ دے کر اس سے فائدہ اٹھایا جانے کا کوئی ارادہ کرے شادی کے علاوہ تو وہ حرام ہے اس آیت کریمہ سے غیر مسافحین بدکاری کی نیت نہ ہو تمہاری فرمایا من لم یستطع منکم طولا جو تم میں سے طوالت کی استطاعت نہیں رکھتا مطلب اس کے پاس مال و دولت نہیں ہے
तिवालत नहीं है, किस चीज की? अयन की हल मोहसनात, यहां पर मोहसनात का मतलब है आजाद औरतें। मैंने कहा ना मोहसनात के तीन मानी होंगे, पहला शादीशुदा, दूसरा आजाद। जिसकी इस्तेदार नहीं है कि वो आजाद औरतें से निकाह करे, अल-मुमिनात जो ईमान वाली है, फमिम्मा मलकत ईमानुकुम तो अपनी लोंडियों में से, मिन फतायातिकुम जो तुम्हारी लड़कियों में से है, तुम्हारी नौजवान लोंडियों में से है, अल-मुमिनात ईमान वाली, उनसे निकाह कर सकते हो। वल्लाहु अअलमु बी ईमानिकुम, अल्लाह तुम्हारे ईमान को जानता है, बादुकुम मिन बाद तुम्हारे बाज बाज से है, फनकिहुहुन्ना तुम उनसे निकाह करो, लेकिन कैसे? भी इज़्नि अहलिहिन्ना, उनके घर वालों की इजाजत से। और ये नहीं कि वो लोंडी है तो उससे निकाह किया तो उसको हक मेर नहीं देना। वा आतुहुन्ना, और दो उन्हें उजूरहुन्ना उनके हक मेहर बिल मारूफ, नेकी के साथ, जो उर्फ में तरीका कार है हक मेहर का उसके मुताबिक दो। मुहसनातिन, पाक दामन, लेकिन शर्त यह है वो लोंडियां, वो औरतें पाक दामन हो, गैर मुसाफिहातिन, बदकारी करने वाली ना हो, वला मुत्तखिजाती, और ना ही पकड़ने वाली हो अखदान, खुफिया ताल्लुक, कोई खुफिया ताल्लुक रखने वाली ना हो, बदकारी वाली ना हो, तो तुम उनसे निकाह करो, उन्हें उनके हक मेहर दो, अगर तुम आजाद औरतों से नहीं कर सकते। फइजा उहसिन्ना, जब वो शादी करें, वो अब उन लोंडियों की शादी हो गई, फइन अतैन बिफाहिशतिन, अब अगर वो कोई फहाशी, कोई जिना का इर्तिकाब करती हैं, फअलैहिन्न निस्फु मा अल मुहसनात, फअलैहिन्न तो उन पर है लोंडियों पर निस्फु, आधा, किसका आधा? मा अल मुहसनात, जो आजाद औरतों पर है, मा अल मुहसनात, जो आजाद औरतों पर है, उसका आधा ये लोंडियां देंगी। मिनल अजाब, अजाब से, मतलब अगर आजाद औरत को 100 कोड़े मारे जाएंगे तो लोंडी को 50 कोड़े मारे जाएंगे, और अगर आजाद औरत को रजम किया जाएगा तो लोंडी को रजम नहीं किया जाएगा, क्योंकि रजम का हाफ तो नहीं हो सकता। ये किसके लिए? दालिका, ये उसके लिए, लिमन खाशिया ननाना था, जो डरता है गुनाह से, मिनकुम तुम में से, जो तुम में से गुनाह से डरते हैं, तो वो ये हल है उसके पास, वह अन तस्बिरू, और ये कि तुम सबर करो, खैरुल लकुम तुम्हारे लिए बेहतर है, वल्लाहु गफूरुर रहीम, अल्लाह मुआफ करने वाला, रहम करने वाला है। युरीदुल्लाहु, अल्लाह तो ये चाहता है, लियुबैन लकुम, के वो तुम्हारे लिए वाजे करे, वह यहदीकुम, और तुम्हें हिदायत दे, किस चीज की? सुनन अल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम, जो तुमसे पहले लोगों के तरीके हैं उनकी, अल्लाह तुम्हें हिदायत दे, यानी उनमें से जो नेकोकार हैं अल्लाह तुम्हें उनके रास्ते पर चलाए, वह यतूब अलैकुम, अल्लाह तुम्हारी तोबा कबूल करे, वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह इल्म रखने वाला, हिकमत वाला है, वल्लाहु युरीदु अन यतूबा अलैकुम, अल्लाह तो ये चाहता है कि तुम्हारी तोबा कबूल करे, वह युरीदु अल्लदीना यत्तबिउना अश्शहवात, और वो लोग जो अपनी शहवात, अपनी ख्वाहिशात के पीछे चलते हैं, वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं अन तमीलू मैलन अज़ीमा, कि तुम किसी एक तरफ हो जाओ, मतलब तुम हक से बातिल की तरफ हो जाओ, वो तो ये चाहते हैं। हालांकि युरीदुल्लाह, अल्लाह चाहता है, अन युखफ्फिफ अनकुम, के तुमसे तखफीफ करे, वह खुलिकल इंसानु दईफा, और इंसान को बड़ा कमजोर पैदा किया गया है, इंसान को बड़ा कमजोर पैदा किया गया। इस तरह से कभी अपने आमाल, अपने ईमान पर तकब्बुर में मुबतला ना हो कि मेरे तो ये अमल है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत से साबित कदमी का सवाल करते रहे, क्योंकि इंसान बड़ा ज़ईफ पैदा किया गया, बड़ा कमजोर है। अल्लाह अकबर। तो चलते हैं जी पांचवें पारे के दूसरे सफ़े की तरफ, जिसमें आय 29 से लेकर 34 तक को बयान किया गया। फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, ला ताकुलू अम्वालकुम, ना खाओ तुम अपने माल, बैनकुम, आपस में, बिल बातिली, बातिल से, बातिल तरीके से माल ना खाओ आपस में, इल्ला सिवाय अन तकूना तिजारतन, ये कि कोई तिजारत हो। अच्छा, वो तिजारत कैसे हो? अन तरादी मिनकुम, तुम्हारी आपस की रजामंदी से हो। हाँ, अगर आपस की रजामंदी से कोई तिजारत है तो वो खाओ, उसके अलावा एक दूसरे के माल बातिल तरीके से ना खाओ। वला तक्तुलू अनफुसकुम, और अपने आप को कत्ल ना करो, अपने आप को कत्ल ना करो, दो मतलब, यानी खुदकुशी भी ना करो और मुआशरे के अंदर एक दूसरे को कत्ल भी ना करो, क्योंकि अगर कोई एक को कत्ल करेगा तो कल ये कत्ल उसके घर तक भी पहुंचेगा।
तो इसने फरमाया अपने आप को कत्ल ना करो। इन्नल्लाह कान बिकुम रहीमा, अल्लाह तो तुम पर रहम करने वाला है। वमन यफअल ज़ालिका, और जो ये काम सारे करेगा, उद्वानन सरकशी करते हुए, व ज़ुल्मन और ज़ुल्म करते हुए, तो उसका अंजाम फसौफ नुस्लीही नारा, अनकरीब हम उसे आग में पहुंचाएंगे। वकान ज़ालिका अलल्लाह यसीरा, और ये अल्लाह पर बड़ा आसान है। जुल्म अदावत करने वालों को, दूसरों के नाहक माल खाने वालों को, कत्ल करने वालों को आग में पहुंचाना अल्लाह के लिए बड़ा आसान है। इन तज तनिबू, बड़ी खूबसूरत आयत है, इन तज तनिबू, अगर तुम बच जाओ कबाइरा, कबीरा गुनाहों से, कबीरा तुम की जमा कबाए, अगर तुम कबीरा गुनाहों से बच जाए, बच जाओ, मा तुन्हौन अन्हु, जिससे तुम्हें रोका जाता है, फेल मजूल है, जिससे तुम्हें मना किया जाता है, अगर तुम उनसे बच जाओ, कबीरा गुनाहों से बच जाओ, ए अल्लाह क्या फायदा होगा। अल्लाह ने फरमाया नुकफिर अनकुम सय्यातिकुम, हम तुम्हारे गुनाहों को बख्श देंगे, मतलब सगीरा गुनाहों को, कबीरा गुनाह छोड़ दो, सगीरा को हम मुआफ कर देंगे, ना सिर्फ मुआफ करेंगे बल्कि दो, वनुदखिलकुम, और हम दाखिल करेंगे तुम्हें, मुदखलन करीमा, बड़ी इज्जत वाली जगह में, बड़ी इज्जत वाली जगह में हम तुम्हें दाखिल करेंगे, और वह जन्नत है। अल्लाह फरमाया वला ततमन्नौ, और ना तुम तमन्ना करो, मा फद्दलल्लाहु बिही, जो अल्लाह ने फजीलत दी है, बादकुम अला बादिन, तुम्हारे बास को बास पर। बाज रिवायात के मुताबिक बाज सहाबियात ने यह कहा कि देखिए मर्द जो है वो जिहाद में शिरकत करते हैं, ज्यादा अमाल को हासिल करते हैं, माल गनीमत को हासिल करते हैं, औरतों के लिए क्या है, औरतों का हिस्सा भी मर्द से निस्फ मुकरर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वला ततमन्नौ, तमन्ना ना करो उस चीज की, किस चीज की, मा फद्दलल्लाहु बिही बादकुम अला बाज, कि अल्लाह ने जो तुम्हारे बाज को बाज पर फजीलत दी है, तुम उसमें तमन्नाओं ना, तमन्नाएं ना करते फिरो। लिर्रिजाली नसीबुन, मर्दों का हिस्सा है, मिम्मक्तसबू, जो उन्होंने कमाया उससे, वलिन्निसाई नसीबुन, और औरतों का हिस्सा है, मिम्मक्तसबना, उससे जो उन्होंने कमाया, मर्दों की कमाइयों से उनका हिस्सा है, औरतों की कमाइयों से उनका हिस्सा है। वसअलुल्लाह मिन फज़लिही, अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो, जो अल्लाह ने एक दूसरे को, मर्दों को अगर औरतों पर दराजात अता किए हैं, तो ऐसी चीजों के तमन्नाएं ना करते फिरो जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तकसीम की है। हाँ, अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो, मर्द हो या औरत, अल्लाह से उसके फजल का सवाल करो। इन्नल्लाह कान बिकुल शैइन अलीम, अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। वलिकुल्लिन जअलना मवालिया, और हर एक के लिए हमने बना दिए वारिस। मौला की जमा मवालिया कई मानी में इस्तेमाल होता है, यहां वारिस के माना में है, हर एक के हमने वारिस बनाए हैं। किस में से, मिम्मा तरकल वालिदान, जो वालिदैन छोड़े, वलकरबून, और करीबी रिश्तेदार। वल्लदीन आकदत अईमानुकुम, और जिन लोगों से तुमने पुख्ता वादे किए हैं, पुख्ता कस्में उठाई हैं। फआतूहुम नसीबहुम, तो उन्हें उनका हिस्सा दो, अगर तुमने किसी से वायदा किया है, अहद किया है, तो उन्हें उनका हिस्सा दो। इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन शहीदा, अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज पर गवाह है। अर रिजालु, अच्छा अल्लाह की वो जो तकसीम है जिसका जिक्र आयत नंबर 32 में, आयत नंबर 32 में गुजरा था कि मा फद्दलल्लाहु बिही बादहुम अला बाद, वो क्या है, फरमाया अर रिजालु कव्वामून अला निसा, मर्द जो हैं वो औरतों पर कव्वाम हैं। औरतों पर क्या है जी, कव्वाम। अब कव्वाम का मतलब क्या होता है कि मर्द औरतों पर हाकमियत रखने वाले हैं, फैसले का इख्तियार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों को सौंप दिया, फैसले का इख्तियार अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों को सौंप दिया, वो औरतों पर निगरान हैं, औरतें मर्दों पर नहीं लेकिन मर्द औरतों पर निगरान है, ये अल्लाह की तकसीम है। अर रिजालु कव्वामून अला निसा, अल्लाह ने इसकी दो वजूहात बयान की, ये क्यों है, नंबर एक बीमा सबब के माना में है, बीमा फद्दलल्लाहु बादहुम अला बाज, जो अल्लाह ने बाज को बाज पर फजीलत दी, नंबर दो वह भी मा अनफकू मिन अमवालिहिम, और जो मर्दों ने अपने मालों में से खर्च किया, मर्द जो अपने माल खर्च करते हैं, और जो अल्लाह ने उनको फजीलत दी, ये दो वजूहात हैं।
फरमाया फसालिहातु नेक औरतें सालिहात, कानितातुन फरमा बरदार, हाफिजातुन लिल गैब बिमा हाफिद अल्लाह, हिफाजत करने वाली गैर मौजूदगी में, मतलब गैब का मतलब यहां गैबुल गैबुल जोज है, खावंद की गैर मौजूदगी में हिफाजत करने वाली जिस चीज की अल्लाह ने हिफाजत का कहा, मतलब खावंद के माल उसकी इज्जत की हिफाजत करने वाली उसकी गैर मौजूदगी में। अल्लाह अकबर। तो ये नेक औरतें हैं। तो देखिए जिस जगह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों की निगरानी का या उनकी कवामियत का बताया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने वहीं पर नेक औरतों का भी बदला दिया। और फरमाया वल्लाती, और वो औरतें जो तखाफून नुशूज़हुन्ना, तुम उनकी नाफरमानी से डरते हो, तुम उनकी नाफरमानी से डरते हो। अब देखिए तीन हल बता दिए गए ऐसी नाफरमान औरतों के, तीन हल, और ये स्टेप बाय स्टेप है। पहला फाइजूहुन्ना, उन्हें वाज करो, उन्हें नसीहत करो, ये पहला हल। अगर वाज से नहीं तो नंबर दो वजुरूहुन्ना फिल मदाजिअ, उन्हें बिस्तरों में अकेला छोड़ दो, कुछ देर के लिए, दिनों के लिए लैद की इख्तियार करो, शायद के वो उससे सबक हासिल कर ले। और अगर नहीं तो फिर तीसरा हाल है वद्रिबूहुन्ना, उन्हें मारो, लेकिन याद रखना ये मार ऐसी हो जो जुल्म पर दलालत करने वाली ना हो, जो तादीबन जिसे कहा गया अदब के लिए हो। तो ये तीन चीजें हैं, वाज और उनसे अलैदगी, वक्ती और उनको मार। फइन अतअनकुम, अगर वो तुम्हारी इताअत करें औरतें, फला तबगु अलैहिन सबीला, तो फिर तुम उन पर कोई रास्ता तलाश ना करो, फिर तुम उन पर कोई रास्ता तलाश ना करो जुल्म करने का, ज्यादती करने का। इन अल्लाह कान अलियन कबीर, अल्लाह रब्बुल इज्जत बुलंद भी है, वो बड़ा भी है। तीसरे पेज की तरफ चलते हैं जी। इसमें भी यानी सूरतुन्निसा, मैंने कहा कि वो सूरत है जिसके अंदर सबसे बेहतरीन मुआशरत के उसूल जवाबित बयान कर दिए गए। फरमाया वा इन खिफ तुम, और अगर तुम डरो, शिकाका बैनिहिमा, इन दोनों के इख्तिलाफ से, फबअथू हकमन मिन अहलिही, तो मर्द के खानदान से एक फैसले करने वाला हकम, एक फैसले करने वाला भेजो, वह हकमन मिन अहलिहा, और औरत के खानदान से एक भेजो, इन उरीदा, अगर वो दोनों चाहेंगे ना इस्लाहन, इस्लाह करना, युवाफिकल्लाहु बैनहुमा, तो अल्लाह उन दोनों को तौफीक दे देगा। इन्नल्लाहा काना अलीमन खबीरा, बेशक अल्लाह इल्म रखने वाला खबर वाला है। तो तलाक और अलैदगी की ये नौबत बड़ी बाद की बात है, पहले चाहिए कि खानदानों से जो फैसला करने का सलाहियत रखते हैं ऐसे अफराद के बीच में आने से उनके दरमियान सुलह सफाही का कोई रास्ता निकलना चाहिए। साथ ही बतला दिया वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैआ, अल्लाह की इबादत करो, उसको उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ, वबिल वालिदैन इहसाना, वालदैन के साथ एहसान करो, वबिदिल कुरबा, और करीबी रिश्तेदारों के साथ, वल यतामा, और यतीमों के साथ, वल मसाकीन, और मसाकीन के साथ, वल जारी दिल कुरबा, जार का मतलब है हमसाया, दिल कुरबा कुर्बत वाला, मतलब तुम्हारा वो हमसाया जो तुम्हारा करीबी रिश्तेदार है उसके साथ भी एहसान करना है, वल जारिल जुनूब, और वो हमसाया जो साथ तो रहता है लेकिन वो रिश्तेदार नहीं है उसके साथ भी अच्छा सलूक करना है, वो साहिबी बिल जम, और जो तुम्हारे साथ का साथी है उसके साथ भी अच्छा सलूक करना है, वो अपनी सबील और मुसाफिर के साथ भी अच्छा सलूक करना है, वह मा मलकत ईमानुकुम, और अपने गुलामों के साथ, तुम्हारे दाने आज जिनके मालिक हैं, मतलब तुम्हारी माताहती में जो लोग हैं उनके साथ भी एहसान करना है। इन्नल्लाह ला युहिब्बु, अल्लाह पसंद नहीं करता, मन काना मुख्तालन फखूरा, जो इंसान मुतकब्बिर हो, फखूरा शेखियां मारने वाला, इतराने वाला, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको पसंद नहीं करता। क्योंकि जब किसी इंसान में तकब्बुर और शेखियां वो बिखरता फिरेगा तो फिर यकीनन वो हकूकुल्ला और हकूकुल इबाद के अंदर तकसीर करेगा, कमी करेगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे बंदे को पसंद नहीं करता। इन बुरी सिफात से अल्लाह की पनाह मांगा कीजिए। फरमाया अल्लज़ीन यबखलून, वो लोग जो खुद भी बुखल करते हैं, व यामुरून नास बिल बुखल,
और लोगों को भी बुखल का हुक्म देते हैं। और मजीद क्या करते हैं, वह यक्तुमूना, और छुपाते हैं, मा आताहुमुल्लाहु मिन फज़ली, जो अल्लाह ने उनको अपने फजल में से दिया है। तो ऐसे काफिरों का अंजाम क्या है, वह अअतदना लिलकाफिरीन अज़ाबम मुहीना, हमने काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। मुहीना अहाना युहीनु से इस्म फ़ाइल, रुस्वा करने वाला अजाब। रियाकारों के बारे में सुनिए, वल्लज़ीन युन्फिकूना अमवालहुम, वो जो अपने मालों को खर्च करते हैं, रिया अन्नास, लोगों के दिखलावे के लिए, वला युमिनून बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान नहीं रखते, वला बिल यौमिल आखिर, ना ही आखिरत के दिन पर, वमन यकुनि शैतानु लहू करीनन, और शैतान जिसका साथी होगा, फसा करीना, तो बहुत बुरा साथी होगा। करीन कहते हैं करीबी गहरे साथी को, दोस्त को। शैतान जिसका करीबी साथी होगा, दोस्त होगा, फसा करीना, तो बहुत बुरा दोस्त है वो। वमादा अलैहिम, और क्या था उन्हें, लौ आमनु, अगर वो ईमान लाते अल्लाह पर, बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, वह अनफकू, और खर्च करते, मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह, जो अल्लाह ने उनको रिज़्क़ दिया, वह कान अल्लाह बिहिम अलीमा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनका इल्म रखता है। आपने गौर किया कि कितनी मरतबा, यानी दसियों मरतबा हमारी इन सूरतों में, सूरतुल बकरा की इब्तिदा में भी, मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, दीगर मुकामात पर, सूरत आले इमरान, सूरतुल निसा के अंदर, जहां पर अल्लाह की राह में खर्च करने का जिक्र आया, यहीं पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इशारा भी कर दिया, मिम्मा रज़क़हुमुल्लाह, मिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, मतलब अगर तुम कुछ खर्च करते भी हो तो अपने माल में से नहीं करते, ये अल्लाह का ही दिया हुआ रिज्क है, ये उसकी तकसीम है, बाज को उसने दिया, बाज को नहीं दिया, बाज को कम दिया, ज्यादा दिया, ये अल्लाह की हिकमतें हैं। तुम अगर खर्च करते हो तो किसी पर एहसान नहीं करते, क्योंकि तुम अल्लाह के दिए हुए रिज्क में से ही खर्च करते हो। तो ये कुरान की बलागत है, गौर किया करें, जब भी इन्फाक और अल्लाह के रिज्क का साथ तज़किरा आए तो जान लीजिए, अगर कुछ खर्च करेंगे तो अल्लाह के दिए हुए में से ही खर्च करेंगे। फरमाया इन्नल्लाह ला यज़लिमु, बेशक अल्लाह जुल्म नहीं करता, मिसकाल ज़र्रतिन, एक जर्रे के बराबर, अल्लाह एक जर्रे के बराबर जुल्म नहीं करता। इन तकु हसनतन, अगर कोई अच्छाई होगी, युदाइफ हा, अल्लाह उसको दुगना कर देगा, वह युक्ति मिल्ला दुन हो, और अपनी तरफ से वो देगा, अजर नादीम, अजर अजीम। लदुन का मतलब होता है आइंदा, यानी अल्लाह अपने पास से। फकैफ इज़ा जिना, अब्दुल्ला बिन मसऊद फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे कहा, अब्दुल्ला तिलावत करो। मैंने तिलावत करना शुरू की, यहां तक कि मैं इस आयत करीमा पर पहुंचा, فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا, तो मैंने देखा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस करो, रुक जाओ, ठहर जाओ। मैंने जब देखा तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारों कितार रो रहे हैं और आपकी दाढ़ी मुबारक उन आंसुओं से भीग रही। आयत करीमा क्या है, फकैफा, कैसे होगा, इदा जिना, जब हम लाएंगे, मिन कुल्ली उम्मतिन, हर उम्मत से, भी शहीदिन, एक गवाह, हम हर उम्मत से एक गवाह लाएंगे, वजिना बिका, और ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको लाएंगे, अला हाउलाई, इन तमाम पर शहीदा गवाह। क़यामत के दिन का एक मंजर है, याद रखिए, क़यामत के दिन में तमाम अंबिया रसूल अपनी कौमों पर गवाही देंगे कि अल्लाह हमने तेरे पैगाम को इन लोगों तक बड़े अच्छे तरीके से पहुंचा दिया था। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उस दिन गवाह बनाकर लाया जाएगा कयामत के दिन में। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ारों की तार इस आयत करीमा को सुनकर रो रहे हैं, अल्लाहु अकबर। चलते हैं जी सफा नंबर 4 की तरफ, जिसमें आयात 42 से लेकर 46 तक की आयात है। सूरत उन्निसा वो सूरत है जिसके अंदर ना सिर्फ अहकाम मसाइल बल्कि मदीना के अंदर जो हालात वाकयात थे, खास कर गजावात के बाद के, उसको भी तफसील से बयान किया गया। मुनाफिकीन का रवैया क्या है, यहूद का रवैया क्या है, और उनकी आदात अतवार क्या है। मदनी, मैंने आपको बताया था, मक्की सूरतों के अंदर आपको मुशरिकीन मक्का, उनके अहवाल, ये सारी चीज़ें तफसील से मिलेंगी। मदनी सूरतों के अंदर मुनाफिकीन और अहले किताब, यहूद नसारा का तज़किरा मिलेगा। ये चूँकि मदनी सूरत है, माशाल्लाह, हम अपने इस दौरे में अभी तक मदनी सूरतों का जायका चख रहे हैं।
सूरतुल बकरा को पढ़ा, सूरत आले इमरान, सूरतुल निसा को इंशाल्लाह आज पढ़कर कल के सेशन में अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल करेंगे। हम मदनी सूरतों के जायके चख रहे हैं, चखते रहेंगे यहां तक कि मक्की सूरतें शुरू हो जाएंगी। अल्लाह अकबर। मक्की सूरतों के अंदर तफसीर कुछ मजीद कम होगी, तर्जमे पर ज्यादा फोकस करेंगे क्योंकि उसके अंदर अकायद ईमानियात के बारे में ज्यादा बात हुई है, अहकाम व मसाइल के बारे में कम बात है, तो हमें अहकाम व मसाइल पर ज्यादा तफसीर करनी पड़ती है, जैसा कि कल वरासत निकाह तलाक के मसाइल गुजरे, कुछ आ जा रहे हैं। फरमाया अल्लाहु अकबर, यौमा इदिन, उस दिन कयामत के दिन, यवद्दुल्लज़ीन कफरु, काफिर लोग ये ख्वाहिश करेंगे, व असव रसूला, जिन लोगों ने कुफर किया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी की, वो ख्वाहिश करेंगे। क्या ख्वाहिश करेंगे? यवद्दु, वद्दा, यवद्दु मवद्दत उर्दू में इसी से है, चाहना, वो चाहेंगे। क्या? लौ तुसव्वा बिहिमुल अर्द, जमीन को उनके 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 साथ जमीन को बराबर कर दिया जाए, उनको उनके साथ जमीन को बराबर कर दिया जाए, उन्हें जमीन में दफना दिया जाए, उन्हें अल्लाह के सामने जवाब न देना पड़े। अल्लाह तुमून अल्लाह हदीसा, और अल्लाह से कोई बात भी उस दिन नहीं छुपा सकेंगे। बोलिए, अल्लाह से कोई बात भी उस दिन नहीं छुपा सकेंगे। या अय्युहल्लदीना आमनू, आपको याद होगा मैंने बताया था शराब को तीन मराहिल के अंदर हराम किया गया, उनके अंदर यह भी एक मरहला है जिसमें नमाज की हालत में शराब से रोक दिया गया। तीसरा मरहला हुरमत वाला आगे आ रहा है। फरमाया या अय्युहल्लदीना आमनु, ईमान वालों, ला तक़रबुस्सलाता, नमाज के करीब ना जाओ, वह अंतुम सुकारा, और तुम नशे की हालत में हो, हत्ता तअलमु, यहां तक कि तुम जान लो, मा तक़ुलूना, जो तुम कह रहे हो, यहां तक कि तुम्हारा नशा जाता रहे और तुम्हें पता चल जाए तुम क्या कह रहे हो। वला जुनूबन, नमाज के करीब ना आओ, वला जुनूबन, और ना ही जब तुम जुम्बी हो, जनाबत की हालत में हो, हम बिस्तरी वगैरह के बाद, इल्ला सिवाय आबिरी सबीलिन, रस्ते को क्रॉस करने वाले, हत्ता तख्तसिलु, यहां तक के तुम गुसल करो। आपके इल्म में है कि एक सहाबा किराम की जो रिहाइशें थी उनका, उनके दरवाजे मस्जिद नबी के सहन की तरफ खुलते थे, तो तुम नमाज की तरफ ना आओ, हाँ, इल्ला ये कि तुम बस मस्जिद से गुजर रहे हो, जनाबत की हालत में मस्जिद से गुजर कर गुसल वगैरह का इहतमाम करने के लिए जा रहे हो, गुजर सकते हो लेकिन नमाज के करीब भी ना, यह मतलब है जी। इल्ला आबिरी सबीलिन हत्ता तग्तसिलु, यहां तक कि तुम गुसल करो। वह इन कुन तुम मर्दा, और अगर तुम मरीज हो, मरीज की जमा मर्दा, अगर तुम मरीज हो, औ अला सफरिन, या तुम सफर पर हो, अगर तुम मरीज हो या तुम सफर पर हो, नंबर तीन, औ जा अहदु मिनकुम मिनल गाइत, या तुम में से कोई एक आए अपनी जरूरत पूरी करने, कजाए हाजत वगैरह, नंबर चार, औ लामस्तुम निसा, या तुम औरतों को छुओ, यहां लम्स किनाया है हम बिस्तरी से, फलम तजिदु माअन, और तुम पानी ना पाओ, यानी ये चार हालतें हो जाएं और तुम्हें पानी नहीं मिल रहा, मरीज हो और पानी का इस्तेमाल नहीं कर सकते, सफर पर हो, पानी नहीं मिल रहा, कजाए आजत की, पानी नहीं मिल रहा, औरतों को छुआ बिस्तरी की, पानी नहीं मिल रहा, फलम तजीदुमान, पानी तुम ना पाओ, फतयम्ममू, तो कसद करो, साइदम तय्यबा, पाक मट्टी का, पाक मट्टी का कसद करो, पाक मट्टी का कसद करो, इरादा करो, फमसहू बिवुजूहिकुम, तयम्मुम का तरीका क्या है? हदीस के मुताबिक अपने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हाथों को जमीन पर मारा, एक हदीस उनमें फूंक मारी, फूंक मारने के बाद पहले उनको अपने चेहरे पर, फिर दोनों हाथों पर फेर लिया, यह है तयम्मुम करने का तरीका। अल्लाह ने फरमाया फमसहू बिवुजूहिकुम, उनको अपने मुंहों पर फेरो, व अयदीकुम, और अपने हाथों पर, इन्नल्लाहा काना अफुवन गफूरा, बेशक अल्लाह मुआफ करने वाला, गफूरा मगफिरत फरमाने वाला है, अफुवन गफूरा दोनों बिल्कुल मुआफी और मगफिरत माने के इतबार से करीब करीब है। फरमाया अलम तरा इलल लदीना, क्या आपने नहीं देखा? और सिर्फ मैं एक चीज बताता चलूं कि ये जो सूरह निसा की आयत नंबर 43 है, इसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तयम्मुम के अहकामात को और उसका तरीका और उसके अहकामात बयान किए। कुरान मजीद का वो मुकाम जिसमें तयम्मुम के अहकामात को
बयान किया गया। फरमाया अलम तरा इलल लदीना, क्या आपने नहीं देखा उन लोगों की तरफ, ऊतू फेल मजहूल है पैसिव वाइज, जो दिए गए थे, नसीबन एक हिस्सा, मिनल किताबी किताब से, क्या आपने नहीं देखा जिन लोगों को किताब का एक हिस्सा दिया गया, यश्तरून अद्दलालता, जो खरीदते हैं गुमराही को, अहले किताब है लेकिन हैं गुमराही के खरीदने वाले। अच्छा मजीद क्या उनके अमल हैं, वह यूरीदून, और वो चाहते हैं अन तदिल्लु सबीला, के तुम गुमराह हो जाओ, सही रास्ते से भटक जाओ। वल्लाहु अअलमु बि अअदाइकुम, और अल्लाह तुम्हारे दुश्मनों को ज्यादा जानता है, उदुव उनकी जमा आदा, वह कफा बिल्लाहि वलियन, और अल्लाह हिमायती काफी है, वो वली काफी है, वह कफा बिल्लाहि नसीरा, और अल्लाह मदद करने वाला काफी है। मिनल्लज़ीन हादू, यहूदियों की बास आदात कबीहा बयान होने वाली हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी और अपनी किताबों में तहरीफ करना। फरमाया मिनल्लज़ीन हादू, वो लोग जो यहूदी हुए, युहर्रिफून अल-कलिमा, वो बदलते हैं, तहरीफ करते हैं कलिमात को, अम मवादे ही उनकी जगहों से कलिमात को बदल देते हैं। वह यकुलूना, और कहते हैं समेना, हमने सुना, वह आसईना, और हमने नाफरमानी की। कोई बात कही जाए तो कहते हैं समेना, हमने सुन लिया जी, हमने आपकी बात को सुन लिया, लेकिन साथ ही हल्का सा कहते हैं आसईना, और हमने नाफरमानी की। इसी वजह से सहाबाए किराम क्या कहा करते थे, समेना व अतअना, कुरान के अल्फाज में समेना व अतअना। यहूद कहते समेना व असईना, हमने सुना और हमने नाफरमानी की, और क्या कहते कहते वस्मा गैरा मुस्मा, वस्मा सुनिए, हल्का सा कहते गैरा मुस्मा, ये एक बद्दुआ है आपकी बात को ना सुना जाए, गैरा मुस्मा आपकी बात को ना सुना जाए। और कहते वराइना, और इसकी तफसीर पीछे गुजर चुके सूरत बकरा में, इसको कैसे पढ़ते, लयम भी अलसिनातीन, अपनी जुबानों को थोड़ा सा मरोड़ कर, मतलब राइना को कहते राइना, नाउज़बिल्लाह, जिसका मतलब है हमारे चरवाहे, राइना का मतलब है जो ऐसे लिखा हुआ है, इसका मतलब है राइना, हमारी तरफ तवज्जो कीजिए। यहूदी इसको कहते राइना, मतलब हमारे चरवाहे, नाउज़बिल्लाह। व तअनन फिद्दीन, जुबानों को मरोड़ते हुए और दीन में तान करते हुए, बुरा भला दीन को कहते हुए। वलौ अन्नहुम कालू, और अगर वो ये कहते समिअना व अताना, हमने सुना और हमने इताअत की, वस्मा और सुनिए, वंजुरना और हमें भी देखिए, अगर ये ऐसे अल्फाज कहते ना जिनमें कोई दो मानी नहीं निकल सकते या जिनमें जुबानें नहीं मोड़ी जा सकती, तो क्या होता, लकाना खैर लहुम, उनके लिए बेहतर होता, व अक्वम और ज्यादा कायम होता, ज्यादा साबित होता। इसम तब्दील है अक्वम, खैर भी इसम तब्दील है, असल में अखियर था। फरमाया वला कि लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम, लेकिन बात यह है कि अल्लाह ने उन पर लानत की है बासबब के लिए, बिकुफ्रिहिम उनके कुफर के सबब, अल्लाह ने उनके कुफर के सबब उन पर लानत की। फला युमिनून इल्ला कलीला, वो नहीं मान लाते मगर थोड़े, यहूद में से सिर्फ 10 लोगों ने ईमान कबूल किया। अल्लाह हू अकबर, 5-6 सफे की तरफ चलते हैं। या अय्युहल्लज़ीना ऊतुल किताबा, ऐ वो लोगों जिन्हें किताब दी गई, आमिनू, ईमान लाओ, ईमान लाओ। देखिए ये दावत का असलूब है, वो कितने बुरे हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजालिस के अंदर आकर कैसी कैसी गुस्ताखियां कर रहे हैं, कैसी कैसी बुरी हरकत करें, लेकिन फिर भी अल्लाहु अकबर। उसलूब देखिए कुरान का, ऐ वो लोगों जिन्हें किताब दी गई, मतलब कुरान मजीद से पहले जिन्हें किताब दी गई, तौरात इंजील वगैरह, आमिनू फेल अमर है, मीम पर अगर जबर हो तो फेल माजी होता है, आमनू वो ईमान लाए, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और अगर मीम पर जेर हो तो ये फेल अमर बनते हैं आर्डर, आमिनू ईमान लाओ। किस चीज पर, बिमा नज़लना, जो हमने उतारा है, अच्छा जो अल्लाह ने उतारा उसकी सिफ़त क्या है, मुसद्दिक़न लिमा मअकुम, जो तुम्हारे साथ है ये किताब उसकी भी तो तस्दीक करती है, साथ ही वईद, ईमान की दावत है साथ वईद है, मिन क़ब्ली अन नक़्मिसा वुजूहन, इससे पहले कि हम चेहरों को मिटा दें, फना रुद्दहा, और हम उन्हें पीछे ले जाएं अलाद बारिया पीठों की तरफ। कितना सख्त तरीन ये अजाब होगा, इसको सोच कर देखिए। औ नलअनहुम, या हम उन पर लानत करें, कमा लअन्ना असहाब अस-सब्त,
جیسے کہ ہم نے ہفتے والوں پر لعنت کی تھی. وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ مَفْعُولًا, اور ہے اللہ کا معاملہ کیا گیا, مفعول ہے اللہ کا حکم, اللہ کا معاملہ کیا گیا ہے, اس کے اندر کوئی شک و شبہ نہیں ہے. اگر اللہ یہ فرما رہا ہے یہ عذاب آ سکتا ہے تو عذاب آ سکتا ہے, کیونکہ اللہ کا معاملہ مفعول ہے, وہ کیا گیا ہے. اللہ اکبر. مشہور آیت کریمہ جس کو آپ اکثر بیانات کے اندر سنتے ہیں, علماء کرام جب آپ کو یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیے, اگر شرک کی حالت میں کسی کی موت ہو جائے تو شرک کو کسی صورت میں معاف نہیں کیا جائے گا. شرک کے علاوہ جو کبیرہ گناہ ہے, اللہ رب العزت جس کے لیے چاہے گا, جس گناہ کو چاہے گا, اللہ معاف کرے گا. اللہ پکڑ کرے, معاف کرے, اس کی مرضی, اس کی شایان شان. لیکن شرک ایسا گناہ ہے اگر اس پر موت ہوئی بغیر توبہ تو معافی نہیں. دلیل آیت کریمہ 48, فرمایا ان اللہ, بے شک اللہ, لا یغفر, نہیں معاف کرتا, ان یشرک بھی, کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا جائے, وہ یغفر ما دون ذلک, اور اس کے علاوہ جس کو چاہتا ہے معاف کرتا ہے. لمن ما دون ذلک, یعنی اس شرک کے علاوہ, ذلک سے مراد ذلک شرک, اس شرک کے علاوہ اللہ جس کو چاہتا ہے معاف کرتا ہے. لمن یشا, جس بندے کے لیے چاہتا ہے, اللہ جس گناہ کو چاہتا ہے, جس بندے کے لیے چاہتا ہے, اللہ معاف کرتا ہے. وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ, اور جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرائے گا, فَقَدْ افْتَرَى, تو اس نے باندھا, اِثْمًا عَظِيمًا, بڑا گناہ. جس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرایا اس نے بڑا گناہ, اس نے اللہ پر ایک بڑا عظیم جھوٹ باندھا, گناہ اللہ کی طرف گڑا اس نے, کہ اللہ کسی کو شریک بنائے گا وہ تو لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوًا احد, وہ تو اللہ الصمد ہے, وہ تو قل ھو اللہ احد ہے, وہ احد ہے, وہ صمد ہے, وہ اس کو کیا ضرورت ہے کسی کو اپنا شریک پارٹنر بنانے کی. اللہ, فرمایا ایک اور چیز, یہود آ کر, یہ یہود کی صفت ہے, اپنے آپ کو اس عادت سے بچائیے کہ ایک انسان اپنا تزکیہ نفس کرتے پھرے, میں بڑا متقی پرہیزگار, میں بڑا نمازی حاجی روزے دار. اس صفت کو دین اسلام میں, یا اس عادت کو دین اسلام میں پسند نہیں کیا. فرمایا علم ترا, کہ آپ نے نہیں دیکھا, اللذین, ان لوگوں کی طرف جو یزکون انفسہم, اپنی جانوں کا تزکیہ کرتے ہیں, اپنے آپ کو پاک صاف کہتے ہیں. نہیں, اصل بات یہ ہے, بل اللہ یزکی, اللہ پاک صاف کرتا ہے, من یشاء, جس کو چاہتا ہے, اللہ جس کو چاہتا ہے اس کا تزکیہ کرتا ہے. ولا یظلمون فتیلا, اور ان پر نہیں ظلم کیا جائے گا فتیل کے برابر. فتیل کس کو کہتے ہیں جی, تفسیر آگے آ رہی ہے. انظر, دیکھیے, کیف یفترون, کیسے وہ گڑتے ہیں, علی اللہ, اللہ پر, الکذیبا, جھوٹ, کیسے اللہ پر جھوٹ گڑتے ہیں, دیکھیے. وہ کفا بھی اثم مبینا, اور یہ کھلم کھلا گناہ ہونے کے لیے کافی ہے, یہ کھلم کھلا گناہ ہونے کے لیے یہ چیز کافی ہے. اب دیکھیے, جی, علم ترى الى الذين, کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف, اوتو نصیبا, جنہیں جو حصہ دیے گئے, من الکتابی, کتاب میں سے, کیا آپ نے نہیں دیکھا, مطلب اہل کتاب کا ذکر ہو رہا ہے, کہ آپ نے ان کی طرف نہیں دیکھا جنہیں کتاب دی گئی, یؤمنون بالجبت, وہ ایمان لاتے ہیں جبت پر. جبت کا مطلب کیا ہوتا ہے جی, جادو, کہانت, ٹونے, یہ ساری چیزیں یہ جبت کے زمرے میں آتی ہیں. وہ جادو ٹونے وغیرہ پر, کہانت وغیرہ پر ایمان لاتے ہیں. وطاغوت, طاغوت ہر وہ چیز جس کی اللہ کے علاوہ عبادت کی جاتی ہے, اس پر ایمان لاتے ہیں. وَيَقُولُونَ لِلَّذِينَ كَفَرُوا, اور کافروں کے لیے کہتے ہیں, هَؤُلَاءِ, کہ یہ لوگ, اہدا, اسم تفضیل ہے, زیادہ ہدایت والے ہیں, من الذین آمنوا, ایمان والوں کے مقابلے میں, سبیلا, راستے کے اعتبار سے. تو یہودی جو ہیں وہ مشرکین مکہ اور باقی سب کفار کو کہا کرتے تھے کہ یہ ایمان والوں سے تو اچھے ہیں, ان سے تو زیادہ ہدایت والے ہیں. فرمایا اولئک الذین لعنہم اللہ, یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی. ومن یلعن اللہ, اور جس پر اللہ لعنت کرے, فلن تجد لہ نصیرا, آپ اس کا کوئی مددگار نہیں پائیں گے. جس پر اللہ نے لعنت کی آپ اس کا کوئی مددگار نہیں پائیں گے. اللہ اکبر.
फरमाया जी अम लहुम नसीबुन, या उनका कोई हिस्सा है मिनल मुल्क की बादशाहत में से, या कोई ऐसी बात है कि बादशाहत में से अल्लाह की बादशाहत में उनका भी कोई हिस्सा है। अगर ऐसी बात होती ना उनका हिस्सा होता बादशाहत में, फाइदन तो तब ला यो तू नासा, तो ना वो लोगों को देते नकीरा, नकीर के बराबर वो लोगों को नकीर भी ना देते। नकीर का मतलब आगे आ रहा है, अम यह सुदून नासा, या वो लोगों से हसद करते हैं किस चीज पर, आला मा आता हुमुल्लाह, जो अल्लाह ने उन्हें दिया मिन फजली, अपने फजल में से। यहूद मुसलमानों से हद दर्जे का हसद किया करते कि जो आखिरी नबी होना एक इतना बड़ा एजाज है, ये एजाज कुरेश को क्यों मिला, आले इस्माइल को क्यों मिला, ये आले इसहाक को क्यों नहीं मिला, बनी इसराइल को क्यों नहीं मिला। तो अल्लाह ने फरमाया क्या इस वजह से हसद करते हैं कि अल्लाह ने अपने फजल से दिया, अल्लाह अपना फजल जिसको चाहता है देता है। फरमाया फकद आतेना आला इब्राहिमा, और हमने इब्राहिम की आल को दिया, अल किताब वल हिकमा, किताब व हिकमत, हिकमत से मुराद नबुवत। हमने इब्राहिम की औलाद में, मतलब अगर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दिया गया तो वो भी तो हजरत इब्राहिम की औलाद है। अगर तुम तमन्ना करते हो आले इसहाक से होता, आले याकूब से होता, तो वो भी तो हजरत इब्राहिम की औलाद है। वह आते ही ना हूं मुल्क नादीमा, और हमने उन्हें दी अजीम बादशाहत, हाँ जी। तीन तरह के अल्फाज होते हैं, एक होता है कितमीर जिसका जिक्र सूरत फातिर में आएगा, और एक होता है फतील जिसका जिक्र अभी आया, और एक होता है नकीर जिसका जिक्र अभी आया। कितमीर कहते हैं खजूर की गुठली के ऊपर जो छिलका होता है उसको कितमीर कहते हैं, ठीक है। आपने खजूर की गुठली लेकर ये तीनों चीजों का जायजा लेना है, खजूर की गुठली में ये तीनों चीजें होती हैं। खजूर की गुठली के ऊपर जो पूरी गुठली के ऊपर छिलका होता है उस छिलके को अरबी में कहते हैं कितमीर, और खजूर की गुठली का जो बिल्कुल वसत होता है ना, जिसे शक कहते हैं, जहां से वो दो हिस्सों में तकसीम होती है, यहां से ही असल में पौधा निकलता है, वो जो शक होता है उसमें देखेंगे एक अलग से धागे नुमा, धागे नुमा एक चीज होगी धागे की तरह का, उसको अरबी जुबान में कहते हैं फतील। क्या कहते हैं जी? फतील, वो जो खजूर की गुठली के ऊपर धागा होता है। और अगर आप देखें तो खजूर की गुठली में एक छोटा सा आपको नुकता दिखाई देगा, नुकता दिखाई देगा, उसको कहते हैं नकीर। उसको क्या कहते हैं? नकीर। तो ये तीनों, कितमीर और फतील और नकीर, तीनों का ताल्लुक खजूर की गुठली के साथ है। अल्लाह हू अकबर। सफा नंबर 6 की तरफ चलते हैं जिसमें आयात 55 से लेकर 60 तक की हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया फमिनहुम मन आमना बिही, मिन आपके इल्म में है, चैट के अंदर जरा बताइए मीन अगर शुरू में आए जुमले के तो उसका क्या मतलब होता है। فَمِنْهُمْ مَنْ آمَنَ بِهِ وَمِنْهُمْ مَنْ صَدَّ عَنْهُ وَكَفَى بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا, اور جہنم کافی ہے جلانے کے لیے, سعیر مطلب بڑکتے ہوئی عذاب کو کہتے ہیں, جہنم عذاب کے لیے کافی ہے۔ تو مین اگر شروع میں آئے تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ ماشاءاللہ محمد ہے, ان کا جواب سب سے پہلے درست آیا۔ रौईफा है, उनका जवाब दुरुस्त आया। सिस्टर राफिया है, उनका जवाब दुरुस्त आया। बारकल्लाहु फीकुम। कहीं एक जवाब आता है, मैंने तीन लोगों का नाम लिया, ये बाज के माना में होता है, सम बाज के माना में। फमिनहुम, उनमें से बाज, मना मना जो ईमान लाए, वमिनहुम और उनमें से बाज, मन सद्दा अन्हु जो से रुके रहे, वकफा बी जहन्नम सईरा, इन्नल्लदीन कफरू बी आयातिना, बेशक जिन लोगों ने हमारी आयात का इनकार किया, सौफा नुस्लीहिम नारा, अनकरीब हम उन्हें आग में पहुंचाएंगे। अल्लाह अकबर। वो आग का अजाब कितना सख्त होगा, कुल्लमा नदीजत, जब कभी पक जाएंगे, जब कभी पक जाएंगे, क्या पक जाएंगे, जुलूदुहुम उनकी जिल्दें, जब, अच्छा अरबी जुबान में नाजीजत असल में फल के पकने के लिए इस्तेमाल होता है, जब फल
का रंग बिल्कुल पकने वाला हो जाता है। जब उनके चमड़े पक जाएंगे, बदल ना हम जुलूदन, तो हम उनके चमड़ों को बदल देंगे गई रहा उसके अलावा, लियदूकुल अज़ाब, ताकि वो अज़ाब को चखें। इन अल्लाह कान अज़ीज़न हकीम, और अल्लाह ग़ालिब हिकमत वाला है। वल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहात, और वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने नेक आमाल किए, सनुदखिलुहुम जन्नात, इन करीबन में जन्नात में दाखिल करेंगे। वो जन्नात कैसी हैं? अल्लाह तजरी मिन तहतिहल अनहार, उनके नीचे से नहरें बहती हैं। खालिदीना फीहा अबदा, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह जन्नात में और क्या नेमते हैं? लहुम फीहा अजवाज मुतहरा, उनके लिए इन जन्नात में पाकीज़ा बीवियाँ होंगी। वनुदखिलुहुम ज़िल्लन ज़लीला, क़यामत की एक बड़ी खूबसूरत सी, हम उन्हें घने सायों में दाखिल करेंगे। ज़िल्लन ज़लीला, बड़े घने सायों में हम उन्हें दाखिल करेंगे। तो पता चला जन्नत के अंदर बड़े खूबसूरत साये होंगे। कभी आपने किसी बाग, जिस बाग के अंदर पानी का कोई चश्मा भी गुजरा हो और छांव वगैरह भी हो, ये तो दुनिया के बागात हैं, जन्नत का तो सोचा नहीं जा सकता, वो तो इंसान के जहन में नहीं आ सकती। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, इन्नल्लाह यअमुरुकुम, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है, अन तुअद्दुल अमानाती, ये कि तुम अमानतों को अदा करो, इला लिहा, उनके अहल तक, तुम अमानतों को दो जो उनके असल मालिक है उन तक पहुंचाओ। दूसरा हुक्म क्या? वह इदा हकम तुम बेनन्नास, जब तुम लोगों के दरमियान फैसला करो, अंतहकुमू बिलादिल, तो अदल इंसाफ के साथ फैसला करो। इन्नल्लाह नइम्मा यईदुकुम बि, अल्लाह तुम्हें कितनी अच्छी नसीहत कर रहा है, ये असल में नेमा ही था। इन्नल्लाह नइम्मा, अल्लाह तुम्हें कितनी अच्छी नसीहत कर रहा है। इन्नल्लाह काना समीअन बसीरा, बेशक अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है, बेशक अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, अतीउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, व अतीउर रसूला, और रसूल की इताअत करो, व उलिल अम्र मिनकुम, और जो तुम में इख्तियारात वाले हैं उनकी इताअत करो। अब जरा आप गौर कीजिए, लफ्ज अल्लाह के साथ भी इताअत का लफ्ज आया अतीयू, लफ्ज रसूल के साथ भी इताअत का लफ्ज आया व अतीयू, उलिल अम्र के साथ इताअत का लफ्ज नहीं आया, हालांकि माना है कि उनकी भी इताअत करो, लेकिन उलमा ने क्या नुकता अखज किया कि उनके साथ अतीयू का लफ्ज नहीं है। तो पता चला अगर वो इख्तियार वाले, हुकूमत वाले अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करते हैं तो तुम भी उनकी इताअत करो, और अगर वो अल्लाह और उसके रसूल के नफरमान है तो तुम पर उनकी इताअत लाजिम नहीं। ये पहली चीज। दूसरी, फइन तनाज़अतुम फी शैइन, अगर तुम किसी चीज में इख्तिलाफ करो, आज हर बंदा ये कहता है कि बहुत ज्यादा इख्तिलाफात है, हम क्या करें? अल्लाह ने हल बताया, फइन तनाज़अतुम फी शैइन, अगर तुम किसी चीज में इख्तिलाफ करो, फरुद्दूहु इलल्लाहि वर रसूल, तो उसे अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाओ। बोले उसे अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाओ। अल्लाह की तरफ लौटाना मतलब अल्लाह की किताब की तरफ, रसूल की तरफ लौटाना मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहदीस की तरफ। इन कुंतुम तुमिनूना बिल्लाह, अगर तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन पर, ज़ालिका खैरुन, ये बेहतर है, वह अहसनु तावीला, और तावील के एतबार से भी ये बड़ा अच्छा है, तावील के एतबार से भी ये बड़ा अच्छा है। जी 56 नंबर आए, तो जी हम पढ़ कर आए हैं 56 नंबर आए, तीन लदीना काफरु भी आए दिन सौफन उस्लीहिम नारा। चलिए जी, अलम तरा इलल लदीना, क्या आपने उन लोगों की तरफ नहीं देखा, यज़ुमूना, जो ये गुमान करते हैं कि अन्नहुम आमनू, के वो ईमान लाए, बिमा उन्ज़िला इलैका, उस पर जो आपकी तरफ नाजिल किया गया, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका, और जो आपसे पहले नाजिल किया गया। हाँ, वो कहते तो ये है कि हम ईमान लाए, लेकिन उनका अमल क्या है? युरीदूना, वो चाहते हैं, अन यतहाकमू, ये कि वो फैसला करवाएं, लताहूत, ताहूत की तरफ, ताहूत गैरुल्ला, कि वो अल्लाह के अलावा दूसरों को हाकिम मुकर्रर करें, वो ये चाहते हैं। कहते तो हैं कि हम ईमान लाए, लेकिन फिर हाकमियत अल्लाह और उसके रसूल की न मानते, फिर दूसरों से फैसले करवाते हैं। हालांकि वक़द उमीरो, और तहकीक उन्हें हुक्म दिया गया है,
यकफुरू बिही के वो इसका इनकार करें, हालांकि उन्हें तो ये कहा गया है कि वो तागूत का कुफर करें, इनकार करें। वयुरीदु शैतानु, और शैतान चाहता है अन युदिल्लहुम के उन्हें गुमराह करे, दलालम बाईदा बड़ी दूर की गुमराही, बाई दूर, शैतान चाहता है उन्हें बड़े दूर की गुमराही में जाकर फेंक कर आए। जी तो सफर नंबर 7 पर चलते हैं, 61 से लेकर 68 तक आयात हैं, अहले किताब का ही जिक्र है, मुनाफिकीन का ही जिक्र है। وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا, और जब उनसे कहा जाता है कि आओ, किस की तरफ आओ, इला मा अंजल अल्लाह, जो अल्लाह ने नाजिल किया है, वाइलर रसूल, और रसूल की तरफ, रअयत अल मुनाफिकीन, आप देखेंगे मुनाफिकों को, यसुद्दून अनका सुदूदा, वो आपसे रोकते हैं। मुनाफिक क्या करते हैं, चाहते हैं कि लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और अल्लाह के नाजिल करदा किताब की तरफ ना आए। अच्छा फिर क्या होता है, फिर जब किसी मुसीबत में फंस जाते हैं तो फिर फकैफा, पस कैसे, इदा असाबत हो मुसीबा, जब उन्हें कोई मुसीबत पहुंचती है, अच्छा उसका सबब क्या है, बिमा कदमत अयदीहिम, जो उनके हाथों की कमाइयां हैं, उनके अपने अमाल की वजह से जब किसी मुसीबत में फंस जाते हैं, अमाल की वजह से जब मुसीबत में फंस जाते हैं तो फिर क्या करते हैं, सुम जाऊ का, फिर आपके पास आते हैं, यहलिफून, कस्में उठाते हुए, बिल्लाही अल्लाह की, फिर आपके पास आते हैं अल्लाह की कस्में उठाते हुए, क्या कस्में, इन अरदना, हमारा तो इरादा नहीं था, इल्ला मगर एहसान व तौफीका, एहसान और तौफीक का, ए अल्लाह के रसूल, हम जो यहूद की तरफ या किसी और की तरफ फैसला करवाने के लिए गए, असल में तो बस हम एहसान वगैरह करना चाह रहे थे और कुछ भी नहीं, अल्लाह की कस्में उठाते, ये मुनाफिकों की निशानी है। उलाइकल्लज़ीना, यही वो लोग हैं, यालमुल्लाह, अल्लाह जानता है, मा फी कुलूबिहिम, जो उनके दिलों में है, अल्लाह जानता है जो उनके दिलों में है, फअरिद अनहुम, उनसे एराज कीजिए, वाइज़हुम, और उन्हें नसीहत कीजिए, वाज कीजिए, वकुल लहुम फी अनफुसिहिम कौलन बलीगा, और उनको उनकी जानों में कोई बड़ी बलीग बात कहें। अल्लाह अकबर, ये दीन इस्लाम की नरमी है कि उनकी ये हरकत है, लेकिन उसके बावजूद उन्हें दीन की दावत देने, उन्हें वाज़ो नसीहत करने का हुक्म दिया जा रहा है। फरमाया वमा अरसलना मिन रसूलिन, नहीं हमने भेजा कोई भी रसूल इल्ला मगर लियुताअ बिइज़्निल्लाह, मगर ये कि अल्लाह के हुक्म से उसकी इताअत की जाए, युताअ फेल मजहूल है, पैसिव वाइज, उसकी इताअत की जाए अल्लाह के हुक्म से, वलौ अन्नहुम इज़्ज़लमू, और अगर जब उन्होंने जुल्म किया, अनफुसहुम अपनी जानों पर, जब उन्होंने अपने आप पर जुल्म किया, जाऊ का वो आपके पास आते, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब उन्होंने जुल्म कर लिया था तो आपके पास आते, फस्तग़फिरुल्लाह, और वो गुनाहों की अल्लाह से बख्शिश मांगते, मगफिरत मांगते, वस्तग़फर लहुमुर रसूल, और रसूल भी उनके लिए मगफिरत मांगता, गुनाहों की बख्शीश मांगता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर ऐसा करते लवजदुल्लाह, तो पाते वो अल्लाह को तवाबन, तोबा कबूल करने वाला, रहीम रहम करने वाला। अगर ऐसा करते तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत को तोबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला पाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। फला व रब्बिका, ला यहां जायद है, नहीं का माना नहीं किया जाएगा, जैसे तीसवें पारे की ला उकसिमु बिहादल बलद, वहां पर भी सूरत के शुरू में ला जायदा है। फला व रब्बिका, तेरे रब की कसम, ला युमिनूना, नहीं वो ईमान ला सकते, कामिल मोमिन नहीं हो सकते, अल्लाह कब तक, हत्ता युहक्किमू का, यहां तक कि वो आपसे फैसला करवाएं, फीमा शजरा बैनहुम, जो उनके दरमियान इख्तलाफ होता है। अच्छा फैसला हो गया तो फिर, थुम्मा ला यजिदू, फिर ना वो पाएं, फी अनफुसिहिम, अपनी जानों में, हरजन, कोई हरज, मिम्मा कज़ैता, जो आपने फैसला किया, फिर आपके फैसले के मुकाबले में अपनी जानों में कोई हरज, तंगी महसूस ना करें, वह युसल्लिमू तस्लीमा, और उसको अच्छी तरह से तस्लीम कर ले, मान ले उस फैसले को, तस्लीम कर ले, मान ले। अल्लाह फरमाया वलो अन्ना कतबना अलैहिम, अगर हम उन पर लिख देते,
انقتلوا انفسکم کہ اپنی جانوں کو قتل کرو، اوی خروجو یا نکلو من دیارکم اپنے گھروں سے، اگر ہم کوئی ایسا مشکل کام انہیں دے دیتے نا کہ اپنے آپ کو قتل کرو یا گھروں سے نکلو، ما فعلوہ الا قلیل منہم، تو پھر تو ان کے تھوڑے سے لوگ یہ کرتے، پھر تو تھوڑے سے لوگ ان کے یہ کرتے۔ اللہ اکبر، تو کتنی ایک بلیغ نصیحت ہے اور تنبیہ ہے منافقین کے لیے۔ ولو انہم فعلوا، اور اگر وہ کریں، ما یوعدونا، جس کا انہیں وعظ کیا جا رہا ہے، نصیحت کی جا رہی ہے، بھی اس کی، لکان خیر اللہم، تو ان کے لیے بہتر ہوگا، وہ اشد تثبیتا، اور ان کی ثابت قدمی کے لیے بھی زیادہ اچھا ہوگا۔ تب کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا وَإِذَنْ، اور تب، لَآتَيْنَاهُمْ، البتہ ہم انہیں دیتے، مِن لَدُنَّا، اپنی طرف سے، اجرًا عظیم، اجر عظیم، تب ہم انہیں اپنی طرف سے اجر عظیم عطا کرتے، وَلَهَدَيْنَاهُمْ، اور البتہ ہم انہیں ہدایت دیتے، صراط مستقیم، صراط مستقیم کی، ہم انہیں اجر، اگر ایسا کر لیتے نا، ہم انہیں اجر عظیم دیتے، ہم انہیں صراط مستقیم کی ہدایت دیتے۔ اللہ جی، سوال نمبر 8 کی طرف چلتے ہیں، آیات 69 سے لے کر 75 تک کی ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، اللہ اکبر، یہ وہ آیت کریمہ ہے، آیت 69، جس کا ذکر آپ کو پتہ ہے سورت فاتحہ کی تفسیر ترجمے میں کیا گیا تھا کہ وہ کون سے چار لوگ ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا، تو یہاں پر آ رہا ہے کہ وہ چار لوگ کون سے ہیں۔ تو ایک قاعدہ یاد رکھیے کہ قرآن کا بعض حصہ دوسرے بعض حصے کی تفسیر کرتے ہیں۔ سورت فاتحہ میں بتا دیا اللہ ان لوگوں کے راستے پر چلانا جن پر تو نے انعام کیا، نام تعلیم۔ اب سورت النساء کی آیت نمبر 69 میں بتایا جا رہا ہے وہ کون ہے جن پر اللہ نے انعام کیا۔ فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گا، فَأُولَئِكَ، تو یہی وہ لوگ ہیں، مَعَ الَّذِينَ، ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے، جن پر انعم اللہ علیہم، اللہ نے ان پر انعام کیا، وہ کون ہے، من النبیین، نبیوں میں سے، والصدیقین، اور صدیقین میں سے، والشہدائی، اور شہداء میں سے، والصالحین، اور نیک لوگوں میں سے۔ یہ چار طرح کے طبقات ہیں جن پر اللہ نے انعام کیا۔ وحسن اولئک رفیقا، اور ان لوگوں کی رفاقت کتنی اچھی ہے، ان لوگوں کی صحبت کتنی اچھی ہے۔ ذلک الفضل من اللہ، یہ اللہ کا فضل ہے، وکفا باللہ علیما، اور اللہ علم رکھنے کے لیے کافی ہے، اللہ علم رکھنے والا کافی ہے۔ ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث، حضرت انس فرماتے ہیں کہ مجھے اسلام لانے کے بعد سب سے زیادہ خوشی اس حدیث کو سن کر ہوئی، اسلام لانے کے بعد سب سے زیادہ خوشی، وہ کیا حدیث، کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، بندہ قیامت کے دن اس کے ساتھ ہوگا جس کے ساتھ وہ دنیا میں محبت کرتا تھا۔ کہتے ہیں اما انا، تو جو میں ہوں، حضرت انس کہتے ہیں میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہوں، اللہ سے محبت کرتا ہوں، اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، عمر فاروق سے محبت کرتا ہوں، اور میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ میں کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہوں گا، اگرچہ میرے اعمال ان جیسے نہ بھی ہوں۔ تو دنیا میں اللہ کے نیک بندوں سے محبت کیجئے، اللہ رب العزت کل قیامت کے دن ان کے ساتھ جمع فرما دے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، جہاد کے احکامات بیان ہونے جا رہے ہیں سورۃ النساء میں، اے ایمان والو، خذو حذرکم، اپنا بچاؤ لے لو، خذو پکڑ لو، حذرکم، اپنا بچاؤ، فانفروا ثباتن او انفروا جمیعا، فانفروا، پس تم نکلو، کیسے نکلنا ہے اللہ، فانفروا، تم نکلو، صرف ایک منٹ، فانفروا ثباتن او انفروا جمیعا، ثباتن کا مطلب ہے تم مختلف گروہوں کے اندر بٹ کر نکلو یا سارے کے سارے ایک ساتھ نکلو، ثبات کا مطلب مختلف دستوں میں، گروہوں میں نکلو، اوین فیرو جمیا، یا سب کے سب ایک دفعہ نکلو، اکٹھے نکلو، وہ ان نہ منکم، اور بے شک تم میں سے، لمن لا یبطی ان، البتہ جو سستی کرتے ہیں، پیچھے رہ جاتے ہیں، تاخیر کرتے ہیں، جہاد کی طرف نکلنے سے تاخیر کرتے ہیں،
فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ, अगर तुम्हें मुसीबत पहुंचती है, काला तो कहते हैं, قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ, अल्लाह ने मुझ पर इनाम किया, إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ, कि मैं उनके साथ नहीं था, मुनाफिकीन का रवैया बयान किया जा रहा है, إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا, कि अगर मुसलमानों को शिकस्त हो जाए, कुछ लोग शहीद हो जाए, जैसे ग़ज़वा उहद में हुए थे, तो मुनाफिकीन कहते हैं कि अल्लाह ने मुझ पर इनाम किया कि मैं इनके साथ नहीं था। अच्छा जी, अगर अपोजिट मामला हो जाए, वला इन असाबकुम फज़लुम मिन अल्लाह, और अगर तुम्हें अल्लाह का फजल पहुंच जाए, माले गनीमत वगैरह मिल जाए, तुम पे फतह हो जाए, ला यकूलन्ना, तो वो अलबत्ता जरूर कहता है, का अल्लम तकुन, कैसे हो जाता है, का अल्लम तकुन बैनकुम व बैनहुम मवद्दा, जैसे तुम्हारी और उसकी आपस में कोई जान पहचान ही नहीं थी, जैसे तुम्हारी और उसकी आपस में कोई जान पहचान ही नहीं थी। मुसलमानों की खुशी पर ऐसा रवैया इख्तियार करना जैसे वो मुसलमानों को जानते ही नहीं, ये मुनाफिकीन का रवैया। या लैतनी, काश, मुनाफिकीन क्या ख्वाहिश करते हैं, काश के मैं कुंतु माहुम, उनके साथ होता, फअफूज फौजन अज़ीमा, तो मैं भी एक बड़ी कामयाबी को पा जाता, काश के मैं इनके साथ होता तो मुझे भी एक बड़ी कामयाबी मिल जाती, जैसे इन्हें माले गनीमत वगैरह मिला, मुझे भी मिल जाता। अल्लाह फरमाया, फल युकातिल फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में किताल करें, कौन, अल्लज़ीन यशरून अल हयात अद्दुनिया बिल आखिरा, जिन लोगों ने आखिरत के बदले में दुनिया की जिंदगी को खरीद लिया, वमें युकातिल, और जो किताल करेगा, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, फयुक्तल, बस वो कत्ल कर दिया जाएगा, शहीद कर दिया जाएगा, ये पहली सूरत है, औ यग़लिब, या वो गालिब आ जाएगा, गाजी बनकर लौटेगा, दोनों सूरतों में, फसौफ नुतीही, तो अनकरीब हम उसे देंगे अजर अज़ीम, अजरे अज़ीम, अनकरीब हम उसे अजरे अज़ीम देंगे। व मालकुम, इस आयत करीमा के अंदर मक्का के अंदर रह जाने वाले जो कमजोर मुसलमान हैं उनकी याद मदीना के मुसलमानों को दिलाई जा रही है। वह मालकुम, और क्या है तुम्हें, ला तुकातिलूना फी सबीलिल्लाह, तुम अल्लाह की राह में किताल नहीं करते, वल मुस्तदअफीन मिन अर्रिजाल, और जो मर्दों में से कमजोर हैं, वन निसा, और औरतों में से, वल विल्दान, और बच्चों में से, मर्दों औरतों बच्चों में से जो कमजोर हैं, अल्लज़ीन यकूलूना, वो लोग जो कहते हैं, रब्बना, हमारे रब, अखरिजना, हमें निकाल, मिन हादिल करिया, इस बस्ती से, करिया से मुराद यहां मक्का है, ए अल्लाह हमें इस बस्ती से निकाल, अब वालिमी अहलुहा, जिसके रहने वाले बड़े जालिम हैं, ए अल्लाह हमें इस बस्ती से निकाल जिसके रहने वाले जालिम हैं, वजअल लना, और ए अल्लाह बना हमारे लिए, मिल्लत उनका, अपनी तरफ से वलियन, कोई हिमायती, कोई वली, वजअल लना मिल्लत उनका, और ए अल्लाह बना हमारे लिए अपनी तरफ से नसीरा, कोई मददगार। तो देखो कुछ मर्दों में से कितने कमजोर हैं, बुढ़ापे को पहुंच चुके हैं, औरतें हैं, बच्चे हैं, वो ये अल्लाह से दुआएं करते हैं, तो तुम अल्लाह के नाम में जिहाद क्यों नहीं करते, किताल क्यों नहीं करते। अल्लाह, सफा नंबर 9 की तरफ चलते हैं, फरमाया, अल्लदीना आमनु, वो लोग जो ईमान लाए, युकातिलून फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह के नाम में किताल करते हैं, वल्लदीना कफरु, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, युकातिलून फी सबील तागूत, वो तागूत की राह में, तागूत की राह में किताल करते हैं। फरमाया, फकातिलू औलिया अश्शैतान, तुम शैतान के दोस्तों से लड़ाई करो, तुम शैतान के दोस्तों से लड़ाई करो, इन न कैद अश्शैतान काना दईफा, क्योंकि जो शैतान की चाल है, कैद है, वो बड़ा कमजोर है, शैतान की चाल बड़ी कमजोर है, तुम शैतान के औलिया से किताल करो, लड़ाई करो। अब जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिहाद को मदनी जिंदगी में फर्ज किया, मुसलमानों का एक ग्रोह जिहाद से कमजोरी दिखाने लगा, उनका तज़किरा है, अलम तरा इलल लदीना, क्या आपने नहीं देखा उन लोगों की तरफ, क़ील लहुम, के उनसे कहा गया, कुफ्फु अयदियकुम, अपने हाथों को रोक लो, व अकीमुस सलात, और नमाज कायम करो, व आतुज़ ज़कात, और ज़कात दो। मतलब जब मुसलमान मक्का में थे
तो उन्हें कहा गया सब्र करो, अपने आप को रोकी रखो। मुसलमानों के साथ जो मुशरिकीन हैं, मुसलमानों को कहा गया उनके साथ मुशरिकीन के साथ किताल नहीं करना, लड़ाई नहीं करना, अपने हाथों को रोकी रखो, बस नमाज दो, नमाज अदा करो और जकात दो। अब क्या हुआ, मदनी जिंदगी से, मक्की जिंदगी से जब मदनी जिंदगी शुरू हुई, फलम्मा कुतिबा अलैहिमुल किताल, जब उन पर किताल को फर्ज किया गया, इदा फरीकुम मिनहुम, तो उनका एक ग्रोह यख्शौन नासा, लोगों से डरने लगे, का खशियतिल्लाह, जैसे अल्लाह से डरना चाहिए, औ अशद्दा खशिया, या उससे भी ज्यादा खशियत, मतलब जैसा अल्लाह का डर होना चाहिए वैसा वो लोगों से डरने लगे, या उससे भी ज्यादा लोगों से डरने लगे। कालू, कहने लगे, रब्बना, हमारे रब, लिमा कतबता अलैनल किताल, ए अल्लाह तूने हम पर क्यों किताल लिखा, वाजिब किया, लाजमी किया, ए अल्लाह तूने क्यों हम पर किताल फर्ज किया, लौला अखरतना, ए अल्लाह क्यों नहीं तूने हमें मोहलत दी, इला अजलिन करीब, करीब के वक्त तक। कुल, कह दीजिए, मता दुनिया कलील, दुनिया का फायदा बड़ा कम है, वल आखिरत, और आखिरत खैरुन, बेहतर है किसके लिए, लिमन इत्तका, जो डर जाए, जो तकवा इख्तियार करे, आखिरत उसके लिए बड़ी बेहतर है। वला तुज़लमूना फतीला, और तुम पर फतील के बराबर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, वो जो खजूर की गुठली के दरमियान में एक दागा होता है उसके बराबर भी तुम पर जुल्म नहीं किया जाएगा, उसकी कोई हैसियत नहीं, तुम पर इतना जुल्म भी नहीं किया जाएगा। अब देखें, जहां जिहाद का तज़किरा आया वहां मौत का जिक्र भी आ गया, मतलब जिहाद नहीं करोगे तो क्या मौत से बच जाओगे। अइनमा तकूनु, जहां कहीं भी तुम होगे, युद्रिकुमुल मौत, तो तुम्हें मौत आ लेगी, तुम जहां कहीं भी होगे तुम्हें मौत आ लेगी, पकड़ लेगी मौत तुम्हें। वलौ कुंतुम, और अगरचे तुम होगे, फी बुरूज मुशय्यदा, मजबूत कलों में, बुर्ज की जमा बुरूज, तुम मजबूत कलों के अंदर ही क्यों ना बांधो, मौत तो उधर भी आ जाएगी, तो तुम तो मजबूत कलों में जंग नहीं कर रहे, फिर मौत क्यों आ गई। वह इन तुसिब हम हसन, यहां पर ये इसको बड़ी तवज्जो से सुनिए, वह इन तुसिब हम हसन, और अगर उन्हें कोई अच्छाई पहुंचती है, कोई भी अगर उन्हें फायदा पहुंचता है, यकूलू, तो कहते हैं हादी ही मिन इंदिल्लाह, अल्लाह की तरफ से है। वह इन तुसिब हम से किया, और अगर उन्हें कोई बुराई, कोई तकलीफ पहुंचती है, यकूलू, कहते हैं हादी मिन इंदिक, ये आपकी वजह से है, नाउज़ बिल्ला। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते हैं, ये आप और मुसलमानों की नाउज़ बिल्ला नहुसत की वजह से है, जैसा कि कौम मूसा ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा, सूरतुल आराफ आयत नंबर 131, कि अगर कौम मूसा को कोई भी तकलीफ पहुंचती तो यत्तय्यरू बि मूसा व मन मअहू, तो वो हजरत मूसा और अहले ईमान की बदशगुनी लेते कि हाँ हम पर यह जो मुसीबतें आ रही हैं ना, ये मूसा और उनके साथियों की वजह से आ रही है, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो मुनाफिकीन का भी यही रवैया था। कुल, कह दीजिए, कुल्लु मिन इंदिल्लाह, ये सब अल्लाह की तरफ से है। फमालिहा उलाइल कौम, इस कौम को क्या हो गया है, ला यकादूना यफ़क़हूना हदीसा, कोई बात समझते ही नहीं, ला यकादूना नहीं है करीब, यफ़क़हूना हदीसा की कोई बात समझे। अल्लाहु अकबर। मा, अब अल्लाह ने एक बड़ी जरूरी कायदे कुलिये की बात बना दी, मा असाबक मिन हसनतिन, जो आपको अच्छाई पहुंचती है, फमिन अल्लाह, तो वो अल्लाह की तरफ से है, जो आपको अच्छाई पहुंचती है अल्लाह की तरफ से है। वह मा असाबक मिन सैया, और जो आपको कोई भी तकलीफ पहुंचती है, फमिन नफसिक, तो वो इंसान की अपनी जान, उसकी अपनी हाथों की कमाई हो सकती है, जैसा कि अल्लाह ने फरमाया, ज़हर अल फसाद फिल बर्री वल बहरी बिमा कसबत अयदी नास, बर्रो बहर के अंदर फसाद बर्पा हुआ गया लोगों के हाथों की कमाइयों की वजह से। वा अरसलनाक लिन्नास रसूला, और हमने आपको लोगों के लिए रसूल बनाकर भेजा। वा कफा बिल्लाही शहीदा, और अल्लाह इस पर गवाह काफी। मन युतिअर रसूला, जिसने रसूल की इताअत की, फकद अता अल्लाह, तो गोया उसने अल्लाह की इताअत की। वमन तवल्ला, और जो फिर गया, फमा अरसलनाका, तो नहीं हमने आपको भेजा, अलैहिम, उन पर हफीजा, निगेबान बनाकर।
ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर कोई फिर गया तो हमने आपको नेकीबान बनाकर नहीं भेजा, और अगर कोई रसूल की इताअत करता है तो गोया उसने अल्लाह की इताअत की। सवाल नंबर 10 की तरफ चलते हैं और फिर इसके बाद इंशाल्लाह आपकी हाजिरी वगैरह भी ले ली जाएगी। फरमाया व यकुलूना, और वो कहते हैं ताअतुन, इताअत करो इताअत करो। ये मुनाफिकीन का रवैया है, अल्लाह के रसूल के पास होते तो कहते इताअत इताअत, अल्लाह के रसूल की बात मानो इताअत करो, दूसरों को भी कह रहे होते थे। फैदा बरज़ु मिन इंदिक, जब आप से अलग होते हैं, बैयत ताइफतुम मिनहुम, तो उनका एक ग्रोह रात गुजारता है, गैर अल्लज़ी तकूल, इलावा उसके जो आप कह रहे थे, आपकी बातों के अलावा दूसरी बातों में रात गुजारते हैं आपके खिलाफ। वल्लाहु यक्तुबु, और अल्लाह लिख रहा है, मा युबैतून, जो वो रातें गुजारते हैं, रातों में आपस में मुनाफिकीन मिलकर जो सरगोशियां करते हैं, अल्लाह वो लिख रहा है। फअरिद अनहुम, उनसे एराज कीजिए, व तवक्कल अलल्लाह, अल्लाह पर तवक्कुल कीजिए, व कफा बिल्लाहि वकीला, और अल्लाह का अरसास काफी है। अफला यतदब्बरुनल कुरान, मुनाफिकीन को दावत फिक्र है, क्या वो कुरान में तदब्बुर नहीं करते? वलौ काना मिन इंदि गैरिल्लाह, अगर अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से होता, लवजदु फीहि इख्तिलाफन कसीरा, तो उन्हें इसके अंदर बहुत ज्यादा इख्तिलाफ दिखाई देता। लवजदु, तो अलबत्ता वो पाते फीहि, इस कुरान में इख्तिलाफन कसीरा, बहुत इख्तिलाफ। अगर ये कुरान अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से होता तो इसमें बहुत उन्हें इख्तिलाफ नजर आता, इस कुरान में उन्हें बहुत इख्तिलाफ नजर आता, लेकिन कुरान के अंदर इख्तिलाफ का ना पाया जाना इसकी इस चीज की दलील है कि यह खालिक की तरफ से है। अल्लाह हु अकबर। अफवाहें फैलाने से मना किया जा रहा है। मुनाफिकीन जब मुख्तलिफ खबरों की अफवाहें फैलाती तो बाज मुसलमान भी उनकी देखा देखी ऐसी बातों को मशहूर कर देते, इस चीज की तंबीह आई है। और ये खासकर, यानी ये सिर्फ कोई उस दो जितनी भी बातें हो रही हैं, कोई इसका ये नहीं कि मुनाफिकीन आ गया या यहूद आ गया या कुफार आ गया तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने के साथ खास है, हमारे लिए भी ये दुरूस, ये लेसन, ये तंबीहात है। फरमाया व इदा जा अहुम अम्रुन, और जब आता है उनके पास कोई भी मामला, मिनल अमन व अविल खौफ, अमन का या खौफ का, अदाउ भी, तो वह उसको मशहूर कर देते हैं, वो उसको मशहूर कर देते हैं। अल्लाह अकबर। आपको पता है जदीद दौर में मीडिया के लिए जो लफ्ज यूज होता है ना, अल इदाअ, वो इसी से निकला है, अदाउ अदाउ, मीडिया के लिए अल इदाअ का लफ्ज इसी से मिल निकला है, वो उसको मशहूर कर देते हैं। वलौ रद्दूहु, और अगर वो उसको लौटाएं, इला रसूल, रसूल की तरफ, व इला उलिल अम्र मिनहुम, और जो उनमें से कोई फैसले वाले लोग हैं, कोई समझ बूझ रखने वाले समझदार लोग हैं, अगर वो उनकी तरफ इस बात को पहले लौटाएं कि हमें ऐसी बात पता चली है, लअलिमहुल्लदीना, तो अलबत्ता जान ले उसे वो लोग, यस्तंबितूनहु मिनहुम, जो उनसे उसे इस्तिंबात करते हैं। मतलब क्या है, मतलब क्या है कि इन्हें चाहिए जब कोई भी अमन का या खौफ का मामला आए तो या अल्लाह के रसूल को बतलाएं या फिर समझ बूझ रखने वाले मुसलमानों को बताएं ताकि वो पहले ये फैसला करें कि इस खबर को वायरल करना भी है या नहीं। मसलन अगर मुसलमानों की शिकस्त की ही बात क्यों ना है तो अभी इसको मख्फी रखना है या अभी सबको बता देना है या बताना है या नहीं, है मुनासिब वक्त है या नहीं। अल्लाह कितनी खूबसूरत तालीमात है। वलौला फज़लुल्लाह अलैकुम व रहमतुहु, अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती, लत्तबअतुमुश शैतान, तो तुम भी शैतान की इतिबा करने लग जाते, इल्ला कलीला, सिवाय थोड़ों के, फ़कातिल फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में किताल कीजिए, लड़ाई कीजिए, ला तुकल्लफु, नहीं आपको मुकल्लफ ठहराया गया, इल्ला नफ्सा का, मगर आपकी जान का, वहर्रिज़िल मुमिनीना, और मोमिनों को उबारिए किताल पर, उन्हें रगबत दिलाइए किताल पर, असल्लाहु अन यकुफा, करीब है कि अल्लाह रोक दे, क्या रोक दे, बअसल्लदीना कफरु, काफिरों की तरफ से पहुंचने वाला नुकसान या उनकी जो लड़ाई है अल्लाह उसे रोक दे। वल्लाहु अशद्दु बअसन व अशद्दु तनकीला, अल्लाह जंग के एतबार से बड़ा सख्त है और अल्लाह सजा देने के एतबार से भी बड़ा सख्त है, अशद है। अल्लाह
मैं यशफा शफाअतन हसना, जो अच्छी सिफारिश करेगा, यकुल लहू नसीब मिनहा, तो उससे उसका भी हिस्सा होगा, उसे भी अजर व सवाब मिलेगा। वह मैं यशफा शफाअतन सय्या, और जो बुरी सिफारिश करेगा, यकुल लहू किफ्ल मिनहा, तो उसका बोझ उसी पर होगा। वह कान अल्लाहु अला कुल्ली शैइन मुकीता, मुकीता कदीरा के माने में कि अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। तो अच्छी सिफारिश वो होती है जिस सिफारिश में किसी अहल बंदे को अहल जगह तक पहुंचाया जाए, किसी का हक मारे बगैर, जुल्म ज्याती ना इंसाफी के बगैर। तो जो अच्छी सिफारिश करेगा उसका हिस्सा होगा, जो बुरी सिफारिश करेगा तो उसका बोझ उसी पर होगा। सलाम के बारे में तालीमात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु, सलाम के बारे में तालीमात। वा इदा हुय्यितुम, और जब तुम्हें सलाम किया जाए, बितहियतिन, किसी तोहफे के साथ, इस सलाम के साथ, मतलब जब तुम्हें ये सलाम का तोहफा दिया जाए, फहय्यू बि अहसन मिनहा, तो उससे अच्छा लुटाओ, उससे अच्छा तुम जवाब दो, और रुद्दूहा, ये कम अज कम उसी को लुटा दो। अस्सलामु अलैकुम कहा जाए तो उससे अच्छा और लुटाओ, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातुहु, या कम अज कम जो किया जा रहा है उसी को लुटाओ, रुद्दूहा। इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन हसीबा, अल्लाह हर चीज पर हिसाब लेने वाला है, अल्लाह हर चीज पर हसीब है, हिसाब लेने वाला। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु, नहीं है कोई माबूद हकीकी मगर वो, ला यजमअन्नहुम इला यौमिल क़ियामा, अल्लाह उन्हें क़ियामत के दिन की तरफ जमा करेगा, ला रैबा फी, जिसमें कोई शक नहीं है। वमन असदकु मिनल्लाहि हदीसा, और बात करने के एतबार से अल्लाह से सच्चा कौन हो सकता है, जब अल्लाह ने कहा कि अल्लाह उन्हें जमा करेगा तो अल्लाह जरूर जमा करेगा, बात करने के एतबार से अल्लाह से सच्चा कौन हो सकता है। असदक इसम तब्दील है, ज्यादा सच्चा अल्लाह से, हदीसा बात करने के एतबार से। अल्लाह अकबर। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की तौफीक से हमने 10 सफ़ात को मुकम्मल किया। तो चलिए पहले आपकी अटेंडेंस वगैरह ले लेते हैं, उसके बाद फिर हम अपने 11वें से लेकर 20वें सफ़े तक चलते हैं। जी, आप हमें फेसबुक पर सुन रहे हैं या यूट्यूब पर या जूम पर, तो बताइए कितने लोग हैं आप। बारकल्लाहु फीकुम, अभी 80 के करीब लोगों ने पोलिंग में हिस्सा नहीं लिया। आप पोल के अंदर उस विंडो का इंतखाब कीजिए तो आपका जवाब हम तक पहुंच जाएगा। जी अहसन अल्लाहु इलै, तो मैं पोलिंग को रोता हूँ, आप ख़ुद भी अपना रिजल्ट देख लीजिए। 199 ऐसे लोग हैं जो अकेले कोर्स में शरीक हैं, 33 ऐसी आईडीज़ हैं जो दो दो लोग हैं, 4 ऐसी आईडीज़ हैं जो तीन तीन अफराद हैं, और 2 ऐसी आईडीज़ हैं जो चार चार अफराद हैं, और 1 ऐसी आईडी है जिससे 4 से भी ज़्यादा अफराद हैं। बारकल्लाहु फीकुम व अहसन अल्लाहु इलैकुम व तकब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे नेक अमाल को, सालिहात को अपनी बारगाह के अंदर कबूल व मंजूर फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना सियामना व क़ियामना या रब्बल आलमीन। चलिए जी, तो हम चलते हैं अपने सफ़ा नंबर 11 की तरफ।
पांचवा पारा है, सफा नंबर उसका 11 है, सूरत निसा है, जिसमें आयात 88 से लेकर 91 तक की आयात हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, अब जब पहली इन आयात का थोड़ा सा एक बैकग्राउंड सुन लीजिए, और वो ये है कि जब ओहद से 300 मुनाफिकीन वापिस चले गए तो मुसलमानों के दो ग्रोह बन गए। बाज ने कहा कि इन मुनाफिकीन से भी लड़ना चाहिए, ये वापिस चले गए, बदहदी की इन्होंने, और बाज ने कहा कि नहीं, इनसे नहीं लड़ना चाहिए। अल्लाह ने फरमाया, फम्मा लकुम, क्या है तुम्हें फिल मुनाफिकीना के मुनाफिकीन में, फियतैन, दो ग्रोह बन गए हो, वल्लाहु अरकसकुम बिमा कसबू, वल्लाहु अरकसहुम, और अल्लाह ने उन्हें वापस लौटाया जो उनकी कमाइयां थी उसके साथ। अतुरीदूना, क्या तुम ये चाहते हो, अंतह दो कि तुम हिदायत दो मनदल्लाह, जिसे अल्लाह ने गुमराह किया, यानी जिसे अल्लाह ने गुमराह किया तुम उसे कैसे हिदायत दे सकते हो, तुम उसे कैसे हिदायत, वमें युद्लिल्लाह, और जिसे अल्लाह गुमराह करे, लन तजिद लहु सबीला, आप उसके लिए कोई रास्ता नहीं पाएंगे, आप उसके लिए कोई रास्ता नहीं पाएंगे। वद्दू लौ तकफुरूना कमा कफरू, वो तो ये चाहते हैं कि तुम भी कुफर करो जैसे उन्होंने कुफर किया। फतकूनूना सवा, तुम सब बराबर हो जाओ। फला तत्तखिदु मिनहुम औलिया, तुम उनमें से किसी को दोस्त ना बनाओ। हत्ता युहाजिरू फी सबीलिल्लाह, यहां तक कि वो अल्लाह की राह में हिजरत करें। हाँ, अगर हिजरत करें तो फिर पता चलेगा कि वो अपने मालो दौलत की, जान की, घर बार की कितनी कुर्बानी दे सकते हैं। फइन तवल्लौ, बस अगर वो फिर जाएं, फखुदूहुम, तो उन्हें पकड़ो, वक्तुलूहुम, और उन्हें कत्ल करो। कहां, हैसु वजदतुमूहुम, जहां कहीं तुम उन्हें पाओ। वला तत्तखिदु मिनहुम, और तुम ना बनाओ उनमें से वलियन, कोई हिमायती, वला नसीरा, और ना ही कोई मददगार, ना ही कोई मददगार, हाँ सिवाय कुछ लोगों को इस्तिस्ना है। इल्लल्लदीना, सिवाय उन लोगों के, यासिलूना इला कौमिन, जो उन लोगों की तरफ पहुंचते हैं, बैनकुम व बैनहुम मीसाक, तुम्हारे और उनके दरमियान कोई मीसाक है, कोई मुआहिदा चला आ रहा है, कि ये जाकर उन लोगों के पास पनाह ले लेते हैं, तो फिर जाहिर बात है तुम्हारे साथ जिस कबीले का मुआहिदा है, अगर ये उनकी पनाह में चले गए तो फिर तुम उन्हें कत्ल नहीं कर सकते। औ जाऊकुम, या वो तुम्हारे पास आते हैं, हासिरत सुदूरहुम, अपने सीनों को रोके हुए, युकातिलूकुम, कि वो तुमसे किताल करें, युकातिलू कौमकुम, या अपनी कौम से के साथ किताल करें तुम्हारे साथ, यानी वो ये नहीं चाहते। औ युकातिलू कौमहुम, या अपनी कौम से जंग करें, वो ये नहीं चाहते, यानी मुनाफिकीन का एक ग्रोह, कि उनके सीने इस तंगी में है, ना तुमसे लड़ना चाहते हैं, ना अपने मुनाफिकीन और अपने उन लोगों से बिगाड़ना चाहते हैं। अल्लाह ने फरमाया, वलौ शाअल्लाह, और अगर अल्लाह चाहता, लसल्लतहुम, तो उन्हें मुसल्लत कर देता, अलैकुम, तुम पर, फलकातलूकुम, तो वो तुमसे किताल करते, वह इन तजलूकुम, और अगर वो तुमसे अलग हो, फलम युकातिलुकुम, और तुमसे किताल ना करें, वह अलकौ इलैकुम सलाम, और तुम्हारी तरफ सलामती का हाथ बढ़ाए, फमा जाल अल्लाहु लकुम, तो नहीं बनाया अल्लाह ने तुम्हारे लिए अलीम उन पर सबीला, कोई रास्ता, मतलब फिर अल्लाह ने तुम्हें कोई इख्तियार नहीं दिया। अगर वो तुमसे किताल ना करें, तुम्हारी तरफ सलामती का हाथ बढ़ाएं, या तुमसे ना लड़ना चाहें, या फिर किसी ऐसी कौम की पनाह में चले जाएं जिनका तुम्हारे साथ मुआहिदा है, तो ऐसी सूरतों में तुमने उनसे किताल नहीं करना, तुमने उनसे किताल नहीं करना। फरमाया, सतजिदूना आखरीना, आप दूसरे लोगों को पाएंगे, युरीदूना यामनुकुम, वो ये चाहेंगे कि वो तुमसे भी बचे, व यामनु कौमहुम, और अपनी कौम से भी बचे, वो चाहेंगे कि वो तुमसे भी बचे और अपनी कौम से भी बचे। कुल्लमा रुद्दू इलल फितना, जब कभी उन्हें फितने की तरफ लुटाया जाता है, फितने से मुराद यहां शिर्क है, जब कभी उन्हें शिर्क की तरफ लुटाया जाता है, उर किसू फीहा, तो ऊंधे मुंह हो जाते हैं उसमें। तजीलोकुम, अगर वो तुमसे अलग ना हो,
नंबर दो वयुल्कु इलैकुम सलामा, इसमें भी नफी का माना है, लम का अतफ पढ़ रहे हैं, मतलब युल्कु के साथ भी लम का माना है, नहीं का। वयुल्कु इलैकुम सलामा, और तुम्हारी तरफ सलामती ना डालें, सलामती का पैगाम ना भेजे तुम्हें। नंबर तीन वह यकुफ अयदियहुम, और अपने हाथों को ना रोकें, अगर वो ये तीन काम ना करें, फखुदूहुम तो उनको पकड़ो, वक्तुलूहुम और कत्ल करो, हैथु थकिफ्तुमुहुम जहां कहीं तुम उन्हें पाओ, वाउलाइकुम जअलना लकुम अलैहिम सुल्तानम मुबीना, ये वो लोग हैं कि हमने तुम्हारे लिए उन पर एक वाज़े दलील बना दी। क्यों? क्योंकि वो फितना उबार रहे हैं तुम्हारे खिलाफ, और ना तुम्हारी तरफ सलामती का हाथ बढ़ा रहे हैं, ना तुम्हें तकलीफ देने से अपने हाथों को रोक रहे हैं, ये वो लोग हैं जिनके खिलाफ तुम्हारे पास दलील है, तुम उन्हें कत्ल कर सकते हो। अल्लाह हु अकबर। आते हैं जी कत्ल के अहकाम व मसाइल की तरफ। कत्ल, कत्ल खता, कि अगर कोई मोमिन किसी को गलती से कत्ल कर देता है, कत्ल का इरादा नहीं था लेकिन वो बंदा हो गया, वह मां कहने वाली मोमिन, किसी मोमिन को इज़ेम नहीं देता अयक्तुला मोमिनन, के वो मोमिन को कत्ल करे, इल्ला खता, मगर खता से, गलती से। वह मन कतला मोमिनन खता अन, और जिसने किसी मोमिन को कत्ल किया खता से। इस आयत को आप ऐसे बेहतर समझ सकते हैं, पहली सूरत यह है वमन कतला मोमिनन खता अन, और जिसने किसी मोमिन को गलती से कत्ल किया तो क्या है, फतहरीर रकबती मोमिना, एक गर्दन आजाद करनी है मोमिन, एक मोमिन गुलाम को आजाद करे, वह दिया तो मुसलमत अहलिही, और उस मकतूल के घर वालों को दियत दे, इल्ला यसद्दकु, सवाई है कि वो सदका कर दे, वो माफ कर दे कि नहीं दियत लेते। नंबर दो वह इन कान मिन कौमिन अदुविल्लकुम, और अगर हो किसी कौम से जो तुम्हारी दुश्मन है, कोई दुश्मन कौम है, उसका बंदा कत्ल हो गया लेकिन वो जो कत्ल हुआ वह हुआ मोमिनुन, वो ईमान वाला था, तो फिर क्या करना है, फतहरीर रकबती मोमिना, फिर दियत नहीं देनी, फिर बस एक गुलाम उसके बदले में आजाद करना है। नंबर तीन इन कान मिन कौमिन, अगर वो ऐसी कौम से है मकतूल, बैनकुम व बैनहुम मीसाक, कि तुम्हारे और उनके दरमियान कोई मुआहिदा है, एग्रीमेंट हो चुका है, फदियतुम मुसल्लमतुन, तो एक दियत देनी है मुसल्लमतुन इला अली, जो उसके घर वालों को दी जाएगी, सौंपी जाएगी, व तहरीर रकबती मुमिना, और एक मोमिन गर्दन आजाद करनी, फमल्लम यजीद, जो गर्दन आजाद ना कर सके, फसियाम शहरैन मुततबिअइन, तो दो महीने के लगातार रोजे रखने हैं, तौबतम मिन अल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से तौबा है, वह कान अल्लाह अलीमन हकीम, और अल्लाह इल्म रखने वाला हिकमत वाला है। तो ये कत्ल खता की तीन सूरतों और उसके दियत को, उसकी उसका जो कफारा या उसकी दियत है उसको बयान कर दिया था। अब आते हैं जानबूझकर किसी को कत्ल करना, गलती से नहीं। फरमाया वमन यक्तुल मुमिनन मुतअम्मिदा, और जिसने किसी मोमिन को कत्ल किया अमदन, जानबूझकर, फजज़ाउहु जहन्नम, तो उसका ठिकाना जहन्नम है, खालिदन फिया, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेगा, व गदिब अल्लाहु अलैहि, अल्लाह उस पर गजब हुआ, व लअनहु, और अल्लाह ने उस पर लअनत की, तीसरा अज़ाब, व अअद्दा लहु अज़ाबन अज़ीमा, और अल्लाह ने उसके लिए अज़ाब अज़ीम तैयार कर रखा है। कितने शदीद तीन अज़ाब है, अल्लाहु अकबर। बाद सहाबा किराम किसी रास्ते से गुजर रहे थे, एक चरवाहे को देखा, उस चरवाहे ने सहाबा किराम से सलाम दुआ की, सहाबा किराम ने समझा कि शायद अपनी जान बचाने के लिए हमारी तरफ सलामती के पैगाम डाल रहे हैं ये काफिर, उन्होंने उसको कत्ल किया, उसका सामान लिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, बतलाया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस चीज़ को बड़ा नापसंद किया, अल्लाह ने आयात नाजिल की, या अय्युहल्लदीना आमनु, ए ईमान वालो, ए ईमान वालो, इदा दरब तुम फी सबीलिल्लाह, जब तुम अल्लाह की राह में निकलो, अल्लाह की राह में चलो, सफर करो, फतबयनु, तो अच्छी तरह तहकीक कर लो, देख लो, वला तकुलु, और ना तुम कहो, लिमन का अल्का इलैकुम सलामा, जो तुम्हें सलामती दे, लस्ता मोमिना, के तुम मोमिन नहीं है, तब तगुना अरद अल हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी का फायदा चाहते हो, फाइंद अल्लाह मगानिम कसीरा,
अल्लाह के पास बड़े फायदे हैं। कदाली का कुन तुम इन कबलो, तुम भी तो इससे पहले इसी तरह थे, मक्की दौर में तुम भी तो इसी तरह थे, तुम इससे पहले इसी तरह थे। फमन अल्लाह अलैकुम, अल्लाह ने तुम पर एहसान किया। फतबयनु, तो तहकीक कर लिया करो। इन अल्लाह काना बिमा तअमलून खबीरा, जो तुम अमल करते हो अल्लाह उसकी खबर रखने वाला है। अब देखिए, कुछ लोग जिहाद के लिए निकले, कुछ नहीं निकले। अल्लाह ने फरमाया ला यस्तविल काइदून मिनल मुमिनीना, मोमिनों में से जो बैठे हुए हैं वो बराबर नहीं है। गैरुल दरर, जिनको कोई उजर भी नहीं है। वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह में जिहाद करने वाले। भी अमवाली अनफुसिहिम, अपने मालों और जानों के साथ। ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। तो क्या है? फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन, अल्लाह ने फजीलत दी है, दर्जा दिया है मुजाहिदीन को, अपने मालों और जानों के साथ जिहाद करने वालों को। अलल काइदीन, दर्जा बैठने वालों पर एक दर्जा। वकुल्लन वअदल्लाहुल हुस्ना, और अल्लाह ने सबसे अच्छाई का वादा किया। वफद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन, और अल्लाह ने फजीलत दी मुजाहिदीन को, बैठने वालों पर। अलल काइदीन अजरन अज़ीम, अजरे अज़ीम की। तो दोनों आपस में बराबर तो नहीं हो सकते? बोलिए, दोनों आपस में बराबर नहीं हो सकते जी। तो आयत 95 के बाद हम चलते हैं आयत 96 की तरफ। यहां पर सफा नंबर 12 लिखा होना चाहिए था, लेकिन शायद टीम की मिस्टेक की वजह से इसको सफा नंबर 13 कह दिया गया। आयत अलबत्ता बिल्कुल ठीक है। आयत नंबर 96 की तरफ चलते हैं। फरमाया दराजाति मिन्हु, उसकी तरफ से दराजात हैं। व मगफिरा, और मगफिरत। व रहमा, और रहमत। व कान अल्लाह गफूर रहीम, और है अल्लाह मुआफ करने वाला, रहम करने वाला। इन्नल्लज़ीना तवफ्फाहुमुल मलाइका, मौत के वक्त का एक मंजर है। बेशक वो लोग जिन्हें फरिश्ते फोत करते हैं, किस हालत में? ज़ालिमी अनफुसिहिम, जो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले हैं। कालू, वो फरिश्ते कहते हैं, फीमा कुंतुम, तुम किन आमाल में थे? कालू, वो कहते हैं, कुन्ना मुस्तदअफीना, हम कमजोर थे फिर आर्जी जमीन में, हम जमीन में बड़े कमजोर थे। कालू, वो कहते हैं, अलम तकुन अर्दुल्लाहि वासिया, क्या अल्लाह की जमीन वसी नहीं थी? फतुहाजिरूफिया, तुम उसमें हिजरत कर लेते। ये क्या बात हुई? अल्लाह की जमीन तो बड़ी वसी थी, तुम हिजरत कर लेते। फाउलाइका, तो यही वो लोग हैं, मावाहुम जहन्नम, उनका ठिकाना जहन्नम है। वह साअत मसीरा, और बहुत बुरा ठिकाना है, और बहुत बुरा ठिकाना है। तो ये वो लोग जो दीने इस्लाम पर अमल भी नहीं कर सकते, लेकिन इसके बावजूद वो मालो दौलत की मोहब्बत में हिजरत नहीं करते और इस्लाम या मुसलमानों की तरफ मुंतकिल नहीं होते और अपने दीन पर अमल भी नहीं कर सकते। हाँ, कुछ लोगों को इस्तिस्ना है, इल्ल मुस्तदअफीन, सिवाय कमजोरों के। मिनर रिजाल, आदमियों में से। वन निसा, और औरतों में से। वल विल्दान, और बच्चों में से। ला यस्तदीउन हीलतन, किसी हीले की ताकत नहीं रखते। वला यहतदून सबीला, जिन्हें ना ही कोई रास्ता दिखाई दे रहा है। फउलाइका, तो ये लोग हैं, अस्सल्लाहु अन यअफु अनहुम, के अनकरीब अल्लाह उन्हें मुआफ करे। वकान अल्लाहु अफुवन गफूरा, और अल्लाह है मुआफ करने वाला, मगफिरत फरमाने वाला। अल्लाहु अकबर। हिजरत का सवाब देखिए, उस जमाने में लोग हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुंच रहे हैं, तो हिजरत का कितना अजीम सवाब। फरमाया वमन युहाजिर, और जो हिजरत करे, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, यजिद फिल अर्दी मुरागम कसीरा वसा, वो जमीन के अंदर बहुत से फायदे पाएगा और वसत पाएगा। वमन यखरुज मिन बैतिही, और जो अपने घर से निकला, मुहाजिरन इलल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ हिजरत करते हुए, सुम्म युद्रिकुल मौत, फिर उसे मौत आ लेती है, फकद वका अजरुहु अलल्लाह, तो अल्लाह के जिम्मे उसका अजर वाके हो गया, उसे हिजरत का सवाब मिल गया, चाहे वो हिजरत करके अपनी मुकर्ररा जगह तक ना भी पहुंचा। व कान अल्लाहु गफूर रहीम, और अल्लाह है मुआफ करने वाला, रहम करने वाला। हाँ जी, आयते करीमा है सफर की हालत में नमाज को कसर करने के बारे में,
यानी चार रकात वाली नमाज दो रकात हो जाएगी। असर है, जोहर है, असर है, ईशा की नमाज है। फरमाया वाइदा दरब तुम फिल अर्द, और जब तुम जमीन में चलो, फलैसा अलैकुम जुनाहुन, तो तुम पर कोई गुनाह नहीं है, तकसुरु मिन सला, ये कि तुम नमाज को कसर करो। अच्छा जी, आयत करीमा में तो है इन खीफ तुम, अगर तुम डरो, काफर के काफिर तुम्हें फितने में डालेंगे, आजमाइश में डालेंगे, इन नल काफिरीन कानू लकुम अदुव मुबीना, काफिर तुम्हारे खुलम खुला दुश्मन है। तो जो नमाज कसर शुरू में मशरू हुई थी वो कुफार के खौफ उनके डर से थी। हजरत याला बिन उमैया कहते हैं कि मैंने उमर बिन खताब से ये कहा कि अब तो लोगों को अमन हासिल हो चुका है, अब तो वो खौफ वाली कैफियत नहीं है, फिर हम सफर की हालत में नमाज कसर क्यों करें, फकत आमीन अन्नास, लोग तो अमन में आ गए हैं। तो हजरत उमर ने कहा मैंने भी ये ताज्जुब किया था जो तुमने ताज्जुब किया है, तो मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल पूछा इस बारे में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सदकतुन तसद्दकल्लाहु बिहा अलैकुम, अल्लाह ने तुम पर ये सदका किया है, फकबलू सदकतहु, तो अल्लाह के सदके को कबूल करो। अल्लाह ने तुम पर सदका किया है, अल्लाह के सदके को कबूल करो। अब अगर खौफ नहीं भी है तो अल्लाह के सदके को कबूल करो, तुम सफर के अंदर नमाज कसर कर सकते हो। जी चलते हैं जी, आयत नंबर 102 से लेकर 105 तक की तरफ, पांचवें पारे की। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वा इदा कुंता फीहिम, बड़ी गौर से इन आयत को समझिएगा, बात होने वाली है सलातुल खौफ के बारे में। हाँ जी, कौन है जो चैट में बताएंगे सलातुल खौफ कौन सी नमाज है, सलातुल खौफ कौन सी नमाज होती है? अहदीस के अंदर बकायदा इस नमाज के चैप्टर कायम है और कुरान मजीद की नायात के अंदर भी इस नमाज की तफसील मौजूद है। सलातुल खौफ कौन सी नमाज को कहते हैं, खौफ की नमाज ये कौन सी नमाज होती है? सिसर फरहीन है जवाब दुरुस्त है, मोहम्मद है जवाब दुरुस्त है, और सुहेल अहमद गाजी साहब है उनका जवाब दुरुस्त है। माशाल्लाह, तीन मैंने नाम लिए, अगरचे बाकी 40 से ज्यादा जवाब मौसूल हुए। जंग की हालत में जो नमाज पढ़ी जाए उसे क्या कहते हैं, सलातुल खौफ, बोलिए उसे क्या कहते हैं, सलातुल खौफ। सलातुल खौफ का तरीका जानिए, अहदीस के अंदर इसके 5 के करीब तरीके आए हैं, इस आयत करीमा के अंदर एक तरीका है, सुनिए। वह इदा कुंता फीहिम, और जब आप उनके दरमियान हो, फअकमत लहुमुस सलात, आप उनके लिए नमाज कायम करें, फलतकुन ताइफतुम मिनहुम माअक, तो उनका एक ग्रोह आपके साथ खड़ा हो। मुक्तदी जो है वो दो हिस्सों में बट जाए, एक आपके साथ नमाज के लिए खड़ा हो, वलयखुदु असलिहतहुम, अपने असलहे को वो ले ले, फइदा सजदु, जब वो सजदा करें, फल यकूनो मिवरा इकोम, तो वो तुम्हारे पीछे से हो। मतलब अब दो ग्रोह हैं, एक ग्रोह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मतलब इमाम, वो नमाज अदा कर रहे हैं, और दूसरा ग्रोह पीछे खड़ा है, वो सजदे नहीं कर रहा, वो खड़ा हुआ है, निगरानी कर रहा है, वो देख रहे। अब क्या हो, जब एक रकत हो जाए, जब उठोगे तो ये अगला ग्रोह पीछे चला जाएगा, वलता ताइफतुन उखरा, दूसरा ग्रोह आएगा, लम युसल्लू, जिन्होंने नमाज नहीं पढ़ी अभी तक, उन्होंने रुकू सजदे नहीं किए, फल युसल्लू माअक, तो वो एक रकत आपके साथ पढ़ेंगे, वल याखुदू हिदरहुम व असलिहतहुम, वो अपने बचाव और असले को अपने साथ रखें। तो इस सूरत में देखें क्या होगा, वो जो दोनों ग्रोह हैं वो एक एक रकत इमाम की इक्तिदा में पढ़ेंगे और एक एक रकत वो अपनी पढ़ेंगे। फरमाया वद्दल्लदीन कफरू, काफिर लोग तो ये चाहते हैं, लौ तगफुलून अन असलिहतकुम, के तुम अपने असले से गाफिल हो जाओ, बोलिए तुम अपने असले से गाफिल हो जाओ, वह अम्तियातकुम, और अपने सामानों से, फयमीलून अलैकुम मैलतन वाहिदा, तो वो एक ही मरतबा तुम पर हमला कर दें,
वला जुनाहा अलैकुम, तुम पर कोई गुनाह नहीं है, इनकाना बिकुम अदन, कि अगर तुम्हें कोई तकलीफ हो, मिन मतर, इन बारिश की, औ कुंतुम मर्दा, या तुम मरीज हो, अन तदाउ असलिहतकुम, कि तुम अपने असले को उतार भी लो, मरीज हो, ज्यादा देर तक नहीं पहन सकते, या बारिश वगैरह है, भीग चुका है, तो असले को उतार भी लो कुछ देर के लिए, वखुदू हिज़रकुम, अपना बचाव पकड़े रखो, इन्नल्लाह अअद्दा लिलकाफिरीन अज़ाबं मुहीना, अल्लाह ने काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अजाब तैयार कर रखा है, फ़इदा क़ज़ैतुमुस्सलाता, जब तुम नमाज को पूरा कर लो, फ़ज़्कुरुल्लाह, तो अल्लाह का जिक्र करो, कैसे, तीन हालतों में, क़ियामन, खड़े होकर भी अल्लाह का जिक्र करो, वक़ऊदन, बैठे हुए भी अल्लाह का जिक्र करो, वाला जुनूबिकुम, और अपने पहलुओं के बल लेटे हुए भी अल्लाह का जिक्र करो, फ़इज़्ज़तमनंतुम, पर जब तुम्हें इत्मीनान हो जाए, अमन में आ जाओ, जंग टल जाए, फ़अकीम उस्सलाता, तो नमाज को कायम करो, इन्नस्सलाता, बेशक नमाज, कानत अलल मुमिनीना किताबन मौकूता, बेशक वो है मोमिनों पर मुकर्रर की गई वक्त में, मौकूता, एक मुकर्रर वक्त में, ये नहीं कि हर कोई अपनी मर्जी से जब दिल चाहेगा नमाज पढ़ लेगा, नमाज अल्लाह की तरफ से मुकर्रर वक्त के अंदर ही मुकर्रर की गई है। फरमाया वला ताहिनू फिब्तिगाइल कौम, कौम की तलाश में तुम सुस्ती ना करो, बुजदिली ना करो, इन तकूनू तालमूना, अगर तुम्हें तकलीफ होती है, फइन्नहुम यालमूना, तो उन्हें भी तकलीफ होती है, कमा तालमून, जैसे तुम्हें तकलीफ होती है, लेकिन हां फर्क क्या है, वतरजूना मिनल्लाह, तुम अल्लाह से उसकी उम्मीद रखते हो, माला यरजून, जिसकी वो उम्मीद नहीं रखते, तुम्हें शहादत की तमन्ना है, अल्लाह से अजर पाने की, उसकी जन्नतों की उम्मीद है, तुम्हारे उनको ऐसी कोई उम्मीद नहीं है, वह कान अल्लाह अलीमन हकीमा, और है अल्लाह इल्मो हिकमत वाला, इल्म रखने वाला, हिकमत वाला, इन्ना अंज़लना इलैकल किताब बिल हक, हमने आपकी तरफ किताब को नाजिल किया हक के साथ, लितहकुम बैनन नास, ताकि आप फैसला करें लोगों के दरमियान, बिमा अराक अल्लाह, जो अल्लाह आपको दिखाए, वला तकुल लिल खाइनीना, और आप ना हो जाए खियानत करने वालों के लिए खसीमा, झगड़ने वाले या बहस करने वाले, आप खियानत करने वालों की साइड लेने वाले ना हो जाए। वाकया ये पेश आया कि एक मुसलमान ने किसी जीरा वगैरह को या किसी तलवार वगैरह को चोरी किया, जब उसको ये खदशा हुआ कि अब पकड़ा जाएगा, तो उसने वो यहूदी के घर में फेंक दी, और फिर सबने मिलकर उस यहूदी पर इल्जाम लगा दिया, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी उनकी बातों से यह महसूस हुआ कि वाकईतन यहूदी चोर है, हालांकि वो चोर नहीं था। ये उस ज़िमन में ये आयात और इससे अगली आयात नाज़िल हुई, वस्तग़फिरिल्लाह, अल्लाह से मगफिरत मांगिए, इन्नल्लाह काना गफूरर रहीमा, बेशक अल्लाह मुआफ करने वाला, रहम करने वाला है, वला तुजादिल, और आप ना मुजादला करें, बहस मुबासा करें, अनिल लदीना यख्तानूना अनफुसहुम, जो अपनी जानों के साथ खयानत करते हैं, क्यों, क्योंकि इन्नल्लाह ला युहिब्बु, अल्लाह नहीं पसंद करता, मन काना खवाना नफीना, जो गुनागार और खयानत करने वाला होगा, अल्लाह उसको पसंद नहीं करता। ये लोग कैसे हैं, यस्तग़फूना मिनन नास, लोगों से छुपते फिरते हैं, वला यस्तग़फूना मिनल्लाह, अल्लाह से नहीं छुपते, वहुवा माहुम, और वो उनके साथ होता है, इज युबय्यितून, जब वो रात गुजारते हैं, मा ला यर्दा मिनल कौल, जो पसंदीदा बात नहीं है, जो न पसंदीदा बात पर रात गुजारते हैं, तो अल्लाह उनके साथ होता है, अल्लाह से नहीं छुपते, लोगों से छुपते हैं, वकान अल्लाह बिमा यअमलून मुहीता, जो वो अमल करते हैं अल्लाह उसका इहाता किए हुए, अल्लाह तो घेरे हुए है, अल्लाह की कुदरत से, उसके हाथे से तो कोई चीज भी बाहर नहीं है, हा अंतुम हा उलाई, तुम तो वो हो कि जा दल तुम अनहुम फिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में तुमने उनसे बहस, यानी उनके लिए दुनिया की जिंदगी में तो चलो ठीक है, तुम बहस कर लोगे, मुजादला कर लोगे, फमन युजादिलुल्लाह अनहुम यौमल कियामा, कियामत के दिन कौन अल्लाह से उनके बारे में बहस मुबासा करेगा, अम मन यकूनु अलैहिम वकीला, या कयामत के दिन कौन उनका कारसाज होगा, जरा ये तो बतलाओ, वमन यामल सूअन, और जो बुरा अमल करेगा,
او یظلم نفسہ یا اپنی جان پر ظلم کرے گا, ثم یستغفر اللہ پھر اللہ سے استغفار کرے گا, یجد اللہ غفور الرحیم وہ اللہ کو پائے گا معاف کرنے والا رحم کرنے والا, ومن یکسب اثمن اور جس نے گناہ کمایا, فانما یکسبہ علی نفسی تو وہ اس کا گناہ اس کی اپنی جان پر ہے, وکان اللہ علیما حکیما اور اللہ علم رکھنے والا حکمت والا, ومن یکسب خطیئتا اور جس نے کسی غلطی کو کمایا ہو اسمن یا گناہ کو, ثم یرمی بہ برئا کہ پھر کسی بری پر الزام لگا دیا, رمائی یرمی کا لفظی مطلب ہے پھینکنا, مطلب اس نے عمل خود الٹا کر کے کسی بری کسی معصوم پر اس کو اس کا الزام لگا دیا, فقد احتمل بہتانا اس نے بہتان کا گناہ بھی اٹھایا, وہ اثم مبینہ اور کھلم کھلا گناہ بھی کیا, مطلب ایک تو اسے وہ کام کرنے کا گناہ, دوسرا دوسرے پر بہتان لگانے کا گناہ, ڈبل ڈبل اس کے ذمہ گناہ ہو جائے گا. پھر اللہ نے بتلا دیا, ولو لا فضل اللہ علیک اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ پر اللہ کا آپ پر فضل نہ ہوتا, ورحمت اور اس کی رحمت نہ ہوتی, لہم طائفۃ منہم یضلوا تو ایک گروہ نے تو یہ ارادہ کر لیا تھا کہ وہ آپ کو کیا کریں اس فیصلے میں غلطی کی طرف لے جائیں, یضلوا کا اس فیصلے میں وہ آپ کو راہ راست سے ہٹا دے, گروہ تو یہ فیصلہ کر چکا تھا یہودی کو پھنسا کر, وما یضلون انفسہم حالانکہ نہ وہ گمراہ کرتے مگر اپنی نفسوں کو, آپ کو نہیں کر سکتے تھے وہ اپنے آپ کو ہی گمراہی میں ڈالتے, وما یضرونک شیئا آپ کو کچھ بھی نقصان نہ پہنچا سکتے, وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ اللہ نے آپ پر کتاب و حکمت کو نازل کیا, وعلمک اور آپ کو سکھایا ما لم تکن تعلم جو آپ نہیں جانتے تھے, وکان فضل اللہ علیک عظیما اور آپ پر تو اللہ کا فضل ہی بڑا عظیم ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت میں بڑی خوبصورت آیا. جی تو پانچویں پارے کے اگلے صفحے کی طرف چلتے ہیں جس میں آیات 114 سے لے کر 121 تک کی آیات ہیں, اور انہی آیات کے اندر بڑی ضروری آیات ہیں جن کے اندر شیطان کی قسموں اور اس کے چیلنجز کو بیان کیا جا رہا ہے. شیطان نے جو قسمیں کہیں کی کہ اللہ میں ایسے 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 کروں گا یہ بیان کیا جا رہا ہے. جی اللہ اکبر. فرمایا لا خیر فی کثیر من نجواہم ان کی سرگوشیوں میں سے لا خیرہ کوئی خیر نہیں ہے, فی کثیر بہت زیادہ من نجواہم ان کی سرگوشیوں میں, الا سوائے من امر بھی صدقت جو صدقے کا حکم دے, او معروف یا نیکی کا, او اصلاح یا اصلاح کرنے کا بین الناس لوگوں کے درمیان. ہاں جو صدقے کا یا نیکی کا یا لوگوں کے درمیان اصلاح کرنے کا حکم دے وہ سرگوشی خیر والی ہے, ورنہ اکثر سرگوشیاں خیر والی نہیں ہوتی. تو آپ دیکھیے آپ کی سرگوشیاں خیر والی ہیں یا نہیں. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ اور جو یہ کرے گا ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ اللہ کی رضا کی تلاش میں, فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا تو اسے ہم اجر عظیم دیں گے. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ اور جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا آپ کے اگینسٹ جائے گا, کب من بعدی بعد اس کے ما تبین له الہدا کہ اس کے لیے ہدایت بالکل واضح ہو چکی ہے, ہدایت کے واضح ہونے کے بعد جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرے گا, نمبر دو ویتبع غیر سبیل المؤمنین مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راستے کی اتباع کرے گا, نولی ہی ما تولا نولی ہم پھیر دیں گے اسے, ما تولا جس طرح وہ پھر رہا ہے جدھر پھر رہے ہم بھی اسے ادھر ہی پھیر دیں گے. نمبر دو ونسلی ہی جہنم دوسری سزا یہ ہے کہ ہم اسے جہنم میں پہنچائیں گے, وسعت مسیرا اور بہت برا ٹھکانا ہے بہت بری پہنچنے کی جگہ. تو یہ جو آیاتیں آیت کریم ہیں وَيَتَّبِ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر کسی اور راستے کی اتباع کرے گا, اسی سے بعض لوگوں نے اجماع کی حجت لی اجماع, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ترمذی کے اندر فرمایا کہ
अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरी पूरी की पूरी उम्मत को कभी किसी गुमराही पर जमा नहीं कर सकता, और अल्लाह का हाथ हमेशा जमात के ऊपर है। और एक हदीस के अंदर इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस चीज से मेरी उम्मत को अपनी पनाह में ले लिया कि वो गुमराही पर जमा हो, पूरी की पूरी उम्मत एक ही मतलब। वही आयत करीमा जो आप पढ़ चुके हैं, इन अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरका बिही, अल्लाह मुआफ नहीं करता कि उसके साथ किसी को शरीक ठहराया जाए। वह यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, उसके अलावा जो चाहता है जिसके लिए चाहता है अल्लाह मुआफ करता है। वह मन युशरिक बिल्लाह, और जिसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराया, फकद दल्ला दलालन बईदा, तो वह दूर की गुमराही में चला गया। फकद दल्ला तो गुमराह हुआ, दलालन बईदा दूर की गुमराही में। अल्लाह होकर शिर्क से अल्लाह की पनाह मांगा कीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका अन उश्रिका बिकलिमा आल, ए अल्लाह मैं इस चीज से तेरी पनाह में आता हूं कि मैं तेरे साथ किसी को शरीक ठहरा हूं, और मुझे इल्म हो, व आऊज़ु बिकलिमा ला आलम, और ए अल्लाह अनजाने में कोई ऐसा काम करूं इस चीज से भी तेरी पनाह में आता हूं। अच्छा, अब ये जो शिर्क करते हैं इनकी क्या हालत है? फरमाया इन यदउना मिन दूनिही इल्ला इनाथा, नहीं वो पुकारते उस अल्लाह के अलावा मगर मोनस को, बाज उनमें से फरिश्तों को पुकारते थे मोनस को। वह इदना, और नहीं वो पुकारते इल्ला शैतान मरीदा मगर सरकश शैतान को, शैतान की इबादत करते हैं। लानहुल्लाह, अल्लाह ने उस पर लानत की शैतान पर। वकाला, और उस शैतान ने कहा लअत्तखिज़न्ना, अलबत्ता मैं जरूर बनाऊंगा मिन इबादी के, अल्लाह तेरे बंदों में से नसीब व मफरूदा, एक मुकरर हिस्सा, ए अल्लाह मैं तेरे बंदों में से एक मुकरर हिस्सा लूंगा, तेरे बंदों में से एक हिस्सा मेरा होगा। अल्लाह होगा, शैतान की कसम देखे। वलाउदिल्लन्नहुम, फेल मुजारे आखिर में नून ताकीद के शुरू में लाम ताकीद की है। वलाउदिल्लन्नहुम, और अलबत्ता मैं जरूर उन्हें गुमराह करूंगा। मजीद नंबर दो, वाला उमन्नी यन्नहुम, और अलबत्ता मैं जरूर उन्हें उम्मीदें दिलाऊंगा। नंबर तीन, वाला आमुरन्नहुम, और अलबत्ता मैं जरूर उन्हें हुक्म दूंगा। तो वो क्या करेंगे? फला युबत्ती कुन्न आदान अल अनाम, वो अपने जानवरों के कानों को काटेंगे, मतलब अपने बुतों के नाम पर, गैरुल्लाह के नाम पर उनके कानों को भी काटेंगे। नंबर चार, वाला आमुरन्नहुम, और अलबत्ता मैं जरूर उन्हें हुक्म दूंगा, फला युगय्यिरुन्न खल्कल्लाह, वो अल्लाह की तखलीक को बदलते रहेंगे। अल्लाह ने जिस सूरत में उन्हें पैदा किया वो उसमें उसको बदलते रहेंगे, उसके अंदर चेंजिंग्स करते रहेंगे, मर्द है खवातीन है। वमन यत्तखिज़ शैताना, लेकिन अल्लाह ने बता दिया वमन यत्तखिज़ शैताना, जिसने शैतान को बनाया वली या दोस्त मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के अलावा, फकत खासिरा खुसरान मुबीना, वो खुल्लम खुल्ला गुमराह हुआ, वो खुल्लम खुल्ला नुकसान में हुआ, खुसरान में हुआ। याईदुहुम, वो शैतान उनसे वादा करता है, वह युमन्नीहिम, उन्हें उम्मीदें दिलाता है, वह मा याईदुहुम शैतान, शैतान उनसे वादा नहीं करता इल्ला गुरूरा मगर धोखे का, गुरूर पहले गुजर चुके हैं, गर्रा फेल इसका फेल माजी गर्रा है, गर्रा या गुरू से गुरूर धोखा, शैतान तो उनसे धोखे के वादे करता है। उलाइकुम जहन्नम, उनका ठिकाना यही वो लोग है कि उनका ठिकाना जहन्नम है। वला यजीदून अनहा महीसा, उससे कोई छुटकारा नहीं पाएंगे। अगर वो ये चाहेंगे जहन्नम से उन्हें छुटकारा मिल जाएगा तो नहीं, जहन्नम से उन्हें छुटकारा नहीं मिलेगा। अल्लाह अकबर। पांचवा पारा है सूरत निसा चल रही है, उसके आयात 122 से लेकर 127 तक चलते हैं। ये तो शैतान के पैरोकार हैं। अल्लाह ने फरमाया वल्लदीना आमनु वामिलुस्सालिहात, वो लोग जिन्होंने नेक अमाल किए, वो ईमान लाए और नेक अमाल किए, सनुदखिलुहुम जन्नत, हम उन्हें जन्नत में दाखिल करेंगे। कैसे जन्नत होंगे? तजरीम इन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा अबदा, वादल्लाहि हक्कन, ये अल्लाह का सच्चा वादा है। वमन अस्तक मिन अल्लाहि क़ीला, पहले आया था वमन अस्तक मिन अल्लाहि हदीसा, अब आया वमन अस्तक मिन अल्लाहि क़ीला, बात यानी कहने के एतबार से, कौल के एतबार से अल्लाह से सच्चा कौन हो सकता है?
मतलब अल्लाह से सच्चा कोई नहीं हो सकता। अल्लाह, इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खुतबात में भी क्या कहते, फइन्ना अस्दकल हदीस किताबुल्लाह, सबसे सच्ची बात अल्लाह की किताब है और सबसे बेहतरीन रास्ता अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है और सबसे बुरे मामलात वो हैं जिन्हें ईजाद कर लिया गया और सबसे बुरी ईजाद बिदअत की ईजाद, उसको ईजाद करना है और हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही आग तक ले जाने वाली है, हर गुमराही आग में ले जाने वाली। फरमाया लैसा बियमानीकुम, ये कोई तुम्हारी ख्वाहिशात की बात नहीं है, वला अमानी की अहले किताब और ना ही अहले किताब की ख्वाहिशात, उमनी या तुम की जमा अमानी, ना तुम्हारी ना अहले किताब की ख्वाहिशात, मैं यामल सुअन, जो बुरा अमल करेगा युज्जा बिही, उसे उसका बदला दिया जाएगा, वला यजिद लहू, और नहीं वो पाएगा अपने लिए मिन दूनिल्लाह अल्लाह के अलावा वलियन, कोई हिमायती वाला नसीरा और ना ही मददगार, अल्लाह के अलावा ना कोई हिमायती पाएगा ना मददगार। वह मैं अमल मिन सालिहात, और जो कोई नेक अमल करेगा, मिन ज़कर उनसा, वो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस, वह मोमिनुन, और वह ईमान वाला है, फाउलाइका यदखुलून अल्जन्ना, यही वो लोग हैं जो जन्नत में दाखिल होंगे, वला युज़लमून नकीरा, नकीर के बराबर भी उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। पहले आया था फतीला, अब आया नकीरा। नकीर का मतलब वो जो खजूर की गुठली पर एक दाने नुमा एक छोटा सा टिक्का सा होता है, उसको नकीर कहते हैं, वो उसके बराबर भी उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह फरमाया वमन अहसनु दीनन, कौन है ज्यादा अच्छा दीन के एतबार से, मिम्मन उस शख्स से जो असलमा वजहहु लिल्लाह, अपने चेहरे को अल्लाह के रुख कर ले, वहुवा मुहसिनुन, और वो एहसान करने वाला है, मोहसिन है, मोहसिन हर अमल का आला दर्जा एहसान है। वह तबा मिल्लत इब्राहिम हनीफा, और उसने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की इत्तिबा की जो यकसू है। वह तखद अल्लाह इब्राहिम खलीला, और अल्लाह ने हजरत इब्राहिम को अपना खलील बनाया। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, अल्लाह के लिए जो आसमानों में है जो जमीन में है, वह कैन अल्लाह बिकुल्ली शय मुहीता, और अल्लाह हर चीज का इहाता किए हुए हैं। وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ, वो आपसे फतवा पूछते हैं, मसला पूछते हैं औरतों के बारे में। قُلِ اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ, कह दीजिए अल्लाह तुम्हें इस बारे में फतवा दे रहा है, अल्लाह तुम्हें इस बारे में वजाहत दे रहा है, रहनुमाई कर रहा है। وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ, और जो तिलावत किया जाता है तुम पर किताब में, किस बारे में, फी यतामन निसा, औरतों में से जो यतीम है उनके बारे में, अल्लाती, वो जो ला तो तूनहुन्ना, तुम नहीं देते उन्हें, मा कुतिबा लहुन्ना, जो उनके लिए लिख दिया गया है, जो उन औरतों के लिए लिख दिया गया तुम उन्हें वो नहीं देते, वतरगबूना, और तुम ये चाहते हो, ये ख्वाहिश रखते हो, अंतन के हुन्ना, कि तुम उनसे निकाह करो, तुम चाहते हो कि तुम यतीम बच्चों से निकाह तो करो यतीम औरत से, लेकिन तुम उन्हें उनके हक मेहर ना नहीं देते, तो अल्लाह तुम्हें इस बारे में फतवा दे रहा है। मजीद किस बारे में, वल मुस्तदाफीन मिन अल विल्दान, और जो बच्चों में से कमजोर है उस बारे में, क्या, अन तकूमु लिल यतामा बिल किस्त, यतीमों के साथ इंसाफ करो, वमा तफअलू मिन खैरिन, और जो कोई भी खैर करोगे, फ़ाइन अल्लाह का ने भी आलिमा, तो अल्लाह तो उसका इल्म रखता है। जी सूरत निसा की आयत नंबर 128 से लेकर 134 तक चलते हैं, फरमाया वह इन खाफत मिन बालिहा, बाल खामन जोज के माना में, और अगर कोई औरत डरती है, अगर कोई औरत डरती है अपने खामन से, अच्छा क्या डर रखती है जी, नुशूजन औ एरादन, कि उसका खामंद उससे अलग हो जाएगा या इराज करेगा, फला जुनाह अलैहिमा, तो उन दोनों पर कोई गुनाह नहीं है, युस्लिहा बैनहुमा सुल्ह, कि वो आपस में कोई सुलह कर ले, वस्सुल्हु खैर, और सुलह बेहतर है। मतलब अगर कोई खामंद किसी औरत को तलाक देने का इरादा करता भी है किसी भी सबब से, तो वो औरत
उस खामन से कोई चीज तय कर लेती है कि मैं जैसे हजरत सऊदा रजी अल्लाह तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि अल्लाह के रसूल मैं अपनी अपना दिन मैं हजरत आयशा को देती हूं, आप मुझे अपने निकाह में बाकी रखिए, कोई भी अगर आपस में ऐसी सुलह कर लेते। वाहिरातिल अनफुसु शुह, और नफ्सों के अंदर लालच रख दी गई है। उहदिरत फेल मजहूल है पैसिव वाइज, नफ्स की जमान फुस, अशुह लालच, नफ्सों में लालच रख दी गई है। वा इन तुहसिनु, और अगर तुम एहसान करो, वतत्तकू, और डर जाओ, फा इन्नल्लाह काना बिमा तअमलूना खबीरा, तो जो तुम अमल करती हो अल्लाह तो उसके बारे में खबर रखता है, अल्लाह उसके बारे में खबर रखता है। वलन तस्ततीउ, और तुम हरगिज इस्तेदाद नहीं रखते, तअदिलु बैनन निसा, के तुम औरतों में अदल व इंसाफ कर सको। मतलब तुम बीवियों में अदल व इंसाफ कर सको तुम हरगिज ताकत नहीं रखते। वलो हरस तुम, अगरचे तुम हिर्स ही क्यों ना रखो। फला तमीलु कुल्लल मेल, तो तुम्हें चाहिए तुम एक की तरफ सारे माइल ना हो जाओ। क्या होगा तुम अगर एक बीवी की तरफ माइल होकर दूसरी को बिल्कुल छोड़ दोगे। फतदर रूहा, तुम उसको छोड़ दोगे कल मुअल्लका, लटकी हुई ना बेचारी इधर की ना उधर की, तुम ऐसे ही उसको लटका छोड़ दोगे। वह इन तुस्लिहो, और अगर तुम इस्लाह करो, वतत्तकू, डर जाओ, फइन्नल्लाह कान गफूर रहीमा, तो अल्लाह मुआफ करने वाला रहम करने वाला। वह इन तफर्रका, और अगर वो दोनों अलग हो जाते हैं, युग्निल्लाह, तो अल्लाह गनी कर देगा, कुल्लम मिन साअतिही, हर एक को अपनी वुसत से। वकान अल्लाह वासियन हकीमा, और है अल्लाह वुसत वाला हिकमत वाला। अल्लाह, फरमाया वलिल्लाहि मा फिस समावाति वमा फिल अर्द, अल्लाह के लिए जो आसमानों में है और जमीन में है। وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ, हमने जिन लोगों को तुमसे पहले किताब दी गई उन्हें भी वसीयत की। वाइयाकुम, और तुम्हें भी। क्या वसीयत? अनितकुल्लाह, कि अल्लाह से डरो। आज हम रमजान की इब्तिदा करने जा रहे हैं, या हमने इब्तिदा कर ली, तो रमजान का पैगाम भी लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम डरो। ये वही पैगाम है जो अल्लाह ने पिछली उम्मतों को भी दिया कि अल्लाह से डरो, और हमें भी दिया। वह इन तकफुरु, और अगर तुम कुफर करो, फा इन्ना लिल्लाही, तो बेशक अल्लाह के लिए है, मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, व कान अल्लाह गनीयन हमीदा, और अल्लाह है गनी काबिल तारीफ। गनी कहते हैं सारी मखलूकात जिसकी मोहताज हो, उसे किसी के मोहताजी ना हो, वो गनी है। अल्लाह तो गनी हमीद है। ये नहीं कि तुम ईमान लाओगे, इबादतें करोगे, अल्लाह से डरोगे तो अल्लाह को कोई फायदा होगा, नहीं करोगे तो उसको कोई नुकसान होगा। वो तो गनी है, वो तो काबिल तारीफ है। वलिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द व कफा बिल्लाहि वकीला, और अल्लाह कारसाज काफी है, अल्लाह कारसाज काफी है। इन यशा, अगर वो चाहे, युधिबकुम, तो वो तुम्हें ले जाए, अय्युहन्नास, है लोगो, व याति बि आखरीन, और दूसरों को ले आए। व कान अल्लाहु अला ज़ालिका कदीरा, और अल्लाह इस पर कुदरत रखता है। मन काना युरीदु सवाब दुनिया, जो दुनिया का सवाब चाहता है, फाइंद अल्लाह सवाब दुनिया वाला आखिरा, तो अल्लाह के पास दुनिया और आखिरत का सवाब है। वह कैन अल्लाह समी अम बसीरा, और अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। अल्लाह अकबर। तो सूरह निसा की आयत नंबर 135 से 140 की तरफ चलते हैं। हमारे आज के कोर्स की आखिरी चंद स्लाइड्स बाकी हैं। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालो, कूनू क़वामीन बिलक़िस्त, इंसाफ को कायम करने वाले बनो, हो जाओ, कूनू हो जाओ, शुहदा अलिल्लाह, अल्लाह के गवाह। बाज़ औक़ात गवाही अपने ऊपर आ रही होती है, वलौ अला अनफुसिकुम, अगरचे वो तुम्हारी अपनी आप पर क्यों ना हो, खुद नुकसान में क्यों ना हो, अविल वालिदैन, या वालिदैन पर ही क्यों ना हो, वल अक्राबीन, या करीबी रिश्तेदारों पर ही क्यों ना हो गवाही। इन यकुन गनीयन, अगर वो गनी होगा, औ फकीरन, या फकीर होगा, फल्लाहु औला बिहिमा, तो अल्लाह तो ज्यादा हक रखता है। तुम अगर ये चाहते हो, तुम अगर ये चाहते हो कि
हम इंसाफ को छोड़कर अपने करीबी रिश्तेदारों या वालदेन या अपने आप को फायदा पहुंचा ले, तो बताया गया कि चाहे वो या तुम फकीर ही क्यों ना हो, फिर भी अल्लाह तो ज्यादा हक रखता है कि अल्लाह की बात मानी जाए। फला तबियुल हवा, ख्वाहिशात की पैरवी ना करो, हवा के पीछे ना चलो। अंता दिलू, ये कि तुम अदल करो। वह इन तल वो औतो अरिदू, और अगर तुम फिर जाओगे या इराज करोगे, फाइन अल्लाह खाना बीमा तमलू न खबीरा, तो जो तुम अमल करती हो अल्लाह उसकी खबर रखते हैं, अल्लाह से वो पोशीदा नहीं है, अल्लाह उसकी खबर रखता है। या यो लदीना आमन हुआ ईमान वालो, आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाओ। वल किताब अल्लज़ी नज़ला अला रसूलिही, और उस किताब पर जो उसने अपने रसूल पर नाजिल की। वल किताब अल्लज़ी अनज़ला मिन क़ब्ल, और उस किताब पर जो इससे पहले नाजिल की। व मन यकफुर बिल्लाह, और जो अल्लाह का इनकार करे, वह मलाइकती और उसके फरिश्तों का, वह कुतुब ही और उसकी किताबों का, वह रसूल ही और उसके रसूलों का, वल यौम आखिरी और आखिरत के दिन का, जो इनका कुफर करेगा, फ़कद दल्ल दलालन बईदा, तो वह दूर की गुमराही में जा पड़ा। अल्लाह अकबर। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक जो लोग ईमान लाए, सुम कफरू, फिर उन्होंने कुफर किया, सुम आमनू, फिर ईमान लाए, सुम कफरू, फिर उन्होंने कुफर किया, सुम अज़दादु कुफरा, फिर कुफर में बहुत आगे निकल के ज्यादा हो गए। लम यकुनिल्लाहु लियग़फिर लहुम, नहीं है अल्लाह के उनको मुआफ़ करे। यानी ये जो कभी दीन इस्लाम कबूल, फिर कुफर, फिर इस्लाम, फिर कुफर, मुर्तद हुए आए गए, अल्लाह उनको मुआफ़ करने वाले नहीं। वला लियहदीहुम सबीला, और ना ही ये कि अल्लाह उन्हें सीधे रास्ते की हिदायत दे। बशिरिल मुनाफिकीन, मुनाफिकीन को जरा खुशखबरी दीजिए। अल्लाह किस चीज की भी, अन्नलहुम अज़ाबन अलीमा, कि उनके लिए अज़ाब अलीम है। खुशखबरी अच्छी बात की होती है, मुनाफिकीन को अज़ाब अलीम की खुशखबरी दीजिए। क्यों, क्या कसूर है उनका? अल्लज़ीन यत्तखिदून अलकाफिरीन औलिया, जो काफिरों को अपना दोस्त बनाते हैं, मिन दूनिल मोमिनीन, मोमिनों को छोड़कर। अयबतगूना इंदहुमुल इज्जा, क्या काफिरों के पास इज्जत को तलाश करते हैं? फइन्नल इज्जता लिल्लाहि जमीअ, तो इज्जत सारी की सारी तो अल्लाह के लिए है। ये काफिरों के पास कहां से इज्जत ढूंढते हैं? इज्जत तो अल्लाह के लिए है। वक़द नज़ला अलैकुम फिल किताब, और उस अल्लाह ने किताब में तुम पर नाजिल किया क्या? अन, ये के इदा समितुम आयातिल्लाह, जब तुम अल्लाह की आयात को सुनो, युकफरु बिहा, उसका कुफर किया जा रहा है उन आयात का, व युस्तहज़ाउ बिहा, और उन आयात का मजाक उड़ाया जा रहा है। फला तक़उदु मअहुम, तो तुम उनके साथ ना बैठो। हत्ता यखुदु, यहां तक कि वो मशगूल हो जाए, फी हदीफिन, गैरी किसी दूसरी बात में। तो मोहतरम सामईन सामियात, याद रखिए, हर ऐसी मजलिस जिसमें अल्लाह या अल्लाह के रसूल का मजाक उड़ाया जा रहा है, अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाया जा रहा है, दीन इस्लाम से जुड़ी चीज का मजाक उड़ाया जा रहा है, उस मजलिस के अंदर बैठना जायज नहीं। हाँ, इंसान इस्लाह करे, कर सकते हैं, अगर वो नहीं बाज आ रहे तो उनसे अलग हो जाए, यहां तक कि वो किसी और बात में मशगूल हो जाए। क्यों? इन्नकुम, बेशक तुम, इज़न, तब, अगर वहां बैठे रहे, मिस्लुहुम, तो उन्हीं की मानिंद हो जाओगे। इन्नल्लाह जामिउल मुनाफिकीन वल काफिरीन, अल्लाह मुनाफिकीन और काफिरों को जमा करने वाला है, फी जहन्नम, जहन्नम में जमीन सब के सब को। अल्लाहु अकबर। और आज का हमारा आखिरी सफा है, जिसमें हम पांचवें पारे का सफर नंबर 20 पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें आयात 141 से लेकर 147 तक की आयात है। मुनाफिकीन का तज़किरा ही तफसील के साथ चल रहा है। अल्लाहु अकबर। देखिए, एक वो है जो इंसान के सरीहन दुश्मन है, जहर बात है, इंसान को पता है काफिर है, मेरा दुश्मन है, मैंने इससे बचने। दूसरे वो हैं जो मुसलमानों का लबादा ओढ़े, दिलों से कुफार के साथ है, जुबानों से मुसलमान के साथ है। ये कितना शदीद तरीन नुकसान पहुंचाने वाले लोग। तो इस तरह से कुरान मजीद में आपको तफसील के साथ इनका तज़किरा मिलेगा, मुनाफिकीन का, खासकर मदनी सूरतों में।
और मेरा और आपका मुनाफिकीन अहले किताब के इन प्रोपेगंडे मनफी रवैयों को बुरी आदात को पढ़कर सुनकर मेरा और आपका ये तरीका कार होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें इन बुरी आदात से बचाए जो मुनाफिकीन जो कुफार जो अहले किताब यहूद नसारा के अंदर थी। फरमाया अल्लज़ीन यतरब्बसून बिकुम, जो तुम्हारी टों में लगे रहते हैं तुम्हारे इंतजार में ही रहते हैं, मुनाफिकीन बस तुम्हारे इंतजार में लगे रहते हैं। फइन काना लकुम फतहुन, अगर तुम्हें फतह नसीब हो मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से, कालू कहते हैं अलम नकुम माकुम, क्या हम तुम्हारे साथ नहीं थे, तुम्हें अगर फतह हो तो कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ थे। वइन काना लिल काफिरीन नसीबुन, और अगर काफिरों का हिस्सा हो जाए मतलब उन्हें अगर फतह नसीब हो जाए, कालू कहते हैं अलम नस्तहविज अलैकुम वनमनअकुम मिनल मुमिनीन, क्या हमने तुम्हें मना नहीं किया था ऐसे करने से। अल्लाहु अकबर, फल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामा, अल्लाह क़ियामत के दिन उनके दरमियान फैसला करेगा। वलन यजअल अल्लाहु लिल काफिरीना, और नहीं बनाया अल्लाह ने काफिरों के लिए मोमिनों पर सबीला, कोई रास्ता अल्लाह ने काफिरों के लिए मोमिनों पर कोई रास्ता नहीं बनाया, बशर्त यह कि मोमिन अपने ईमान पर कायम रहें डटे रहें। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने काफिरों के लिए मोमिनों पर कोई रास्ता नहीं बनाया। अल्लाहु अकबर, बड़ी ही अजीम आयत करीमा है जी। इन्नल मुनाफिकीन युखादिउन अल्लाह, बेशक मुनाफिक धोखा देते हैं अल्लाह को, वहुवा खादिउहुम, और वो अल्लाह उनके खिलाफ चाल चलने वाला है, अल्लाह उनको धोखा देने वाला है। मतलब वो ये समझते हैं कि वो अल्लाह को धोखा दे रहे हैं, हालांकि नहीं, जैसे कि सूरतुल बकरा की इब्तिदा में भी है, वो तो अपने आप को धोखा दे रहे हैं। वइदा कामू इला सलात, मुनाफिकीन की एक निशानी, वइदा कामू इला सलात, और जब वो खड़े होते हैं नमाज की तरफ, कामू कुसाला, तो सुस्त हालत में खड़े होते हैं, युराउन नास, लोगों को दिखलाते हैं, वला यज़कुरून अल्लाह इल्ला क़लीला, बस थोड़ा सा अल्लाह का जिक्र करते हैं। तो आप देखिए कि नमाज में अगर आपके भी इंतहा दर्जे की सुस्ती है, दिखलावा है, अल्लाह का जिक्र बहुत कम है, तो ये अहले ईमान की सिफात में से नहीं है, अपने आप को बदलिए। मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिक, मुज़ब्ज़बीना कहते हैं डामाडोल, इसके दरमियान डामाडोल है, ना इधर ना उधर, ला इलाहा उलाई ना इनकी तरफ, वला इलाहा उलाई ना इनकी तरफ, ना खुलकर मुसलमानों के साथ ना अहले कुफर के साथ। वमन युदलिल्लाह, जिसको अल्लाह गुमराह कर दे, फलन तजिद लहू सबीला, आप उसके लिए कोई रास्ता हरगिज नहीं पाएंगे। अल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ईमान वालों से खिताब है, ईमान वालों, अब्दुल्लाह बिन मसूद फरमाते हैं जब भी कुरान में आई या अय्युहल्लज़ीना आमनू, तो ईमान वालों को चाहिए अपने कान खड़े कर लें, क्योंकि बड़ी जरूरी किसी बात का हुक्म दिए लगा है या किसी चीज से अल्लाह मना करने लगा है, तो अपने कान दोनों सूरत में खड़े कर लें। ए ईमान वालों, ला तत्तखिज़ुल काफिरीन औलिया, काफिरों को दोस्त मत बनाओ, मिन दूनिल मोमिनीन, मोमिनों के अलावा। अतुरीदूना, क्या तुम चाहते हो, अन तजअलू लिल्लाहि अलैकुम सुल्ताना मुबीना, कि तुम अल्लाह के लिए अपने खिलाफ कोई वाज़े दलील बना लो, क्या तुम ये चाहते हो कि तुम अपने खिलाफ अल्लाह के लिए कोई वाज़े दलील बना लो कि हमसे ये गलतियां सरजद हुई। अल्लाह अल्लाह अकबर। और आज की आखिरी तीन आया मुनाफिकीन का अंजाम, फरमाया इन्नल मुनाफिकीना, बेशक मुनाफिकीन, फिद्दर्किल असफल मिनन्नार, जहन्नम के सबसे निचले गड़े में, निचले हिस्से में होंगे। वलन तजिद लहुम नसीरा, और आप हरगिज उनका कोई मददगार नहीं पाएंगे। हाँ, कुछ लोगों को इस्तिस्ना है, इल्लल्लज़ीना ताबू, सिवाय उन लोगों के जिन्होंने तोबा की, व असलहू, और इस्लाह की, व अतसमू बिल्लाह, और अल्लाह को मजबूती से थामा, अल्लाह के दीन को मजबूती से थामा, व अखलसू दीनहुम लिल्लाह, और अपने दीन को अल्लाह के लिए खालिस किया, अपनी इबादात को एक अल्लाह के लिए खालिस किया, मुनाफिकीन की तरह दिखलावा नहीं किया। फरमाया फाउलाइका माअल मुमिनीन, तो यही वो लोग हैं जो मोमिनों के साथ हैं। तो देखिए, मोमिनों की जहां पर वईद बयान की गई, जहन्नम के सबसे निचले गड़े में होंगे, वहां पर
उनके लिए वापसी का दरवाज़ा भी रखा गया कि हाँ अगर तौबा करके अपनी इसलाह करते हैं, दीन को मजबूती से थामते हैं, अपने दीन को खालिस करते हैं तो वो मोमिनों के साथ होंगे। तो क्या अजर होगा? फसौफ़ युक्तिल्लाहुल मुमिनीना, अनकरीब अल्लाह देगा मोमिनों को अजरन अज़ीमा, बड़ा अजीम अजर। मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम, अल्लाह तुम्हारे अज़ाब से क्या करेगा, अल्लाह तुम्हें अज़ाब देकर क्या करेगा। इन शकर तुम, अगर तुम शुक्र करो, वह आमन तुम और तुम ईमान लाओ, वह कैन अल्लाह शाकिरन, और अल्लाह है कदरदान, अल्लाह अपने बंदों के अमाल की कदर करने वाला है, आलिमा इल्म रखने वाला है, वो उनके अमाल को जानने वाला भी है, उनकी कदर करने वाला भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत की तौफीक से हमने पांचवा पारा मुकम्मल किया। आप पारे की दोहराई कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसकी रिवीजन कीजिए, कोशिश कीजिए रमज़ान के औकात में जो तलावत करते हैं वो हमारे कोर्स के साथ साथ की कीजिए, मतलब आज पांचवा पारा पढ़ा, कल पांचवें पारे की तिलावत कीजिए ताकि आपकी दोहराई भी होती रहे, ये सारे मजामीन और मानी और ये सारी चीज़ें दोहराई भी होती रहें। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि जो कुछ कहा सुना इस पर अमल करने की तौफीक अता करें। अकुल कौली हादा अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्बिन व सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन। والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته।